and we call it financial management. We have learned the concepts of management. The basic functions or principles of management are planning, organizing, controlling, coordinating, directing, etc., etc. When the principles of management are applied to the finance function, then we call it financial management. That means we must plan our finance, we must organize our finance, we must control our finance. Here, what does it mean by planning the finance? Whenever we are going to take up or undertake a venture, it requires finance, and we plan it. When we formulate the project, we plan how much investment or money or funding is required to launch the particular project. For grounding of a project, a financial plan is made. Secondly, we organize the finance. What does it mean by organizing the finance? That means we find out the sources available to finance the project. So many sources are there. Internal sources, there's the contribution of promoters, then we go for shareholding, we go for bank financing, we go for short-term financing, long-term financing, market borrowing, etc., etc. Third and most important aspect is controlling the finance. That how best we can utilize the available resources with us, particularly the financial resources with us. All assets, whatever at your disposal, or the capital at your disposal, are all different facets of finance. And here we'll be discussing today what is financial management, once again, nature of financial management, scope of financial management, and how best we can go ahead with managing our finance. Unless finance is managed, the whole organization would collapse within no time. So then we again discuss risk-return trade-off. The more the risk we take, the more return we will get. Whether we should go for short-term financing or long-term financing, how to manage working capital, how to manage shareholding pattern, how to manage our investment, where should we invest or not to invest in this crisis today, in the pandemic situation. Now it has got more relevance. You can find out now, in certain sectors, the share prices are soaring like anything, and in certain sectors, it just crashed because demand for that particular product or services has declined. Airlines who are earning huge amount of profit are recording quarterly loss to the tune of thousands of crores because of the situation. So financial management in any corporate venture puts the subject matter into high priority in whether it is good times or bad times. Today, our resource person is none other than Mr. Kheerat Chandra Maharana, who is an academic consultant with Odisha State Open University. And bringing him before you is myself. My name is Prithviraj Mishra. I'm also working as academic consultant with Odisha State Open University. Behind the screen, Devashish Barik is there, and Rudra Pratap Das, they are facilitating the technical support and bringing the whole thing before all of you. Thank you for joining, and I should not take more time. Now I request Sri KC Maharana to begin the online class for the benefits of the learners. I wish you all a good day. Thank you very much. Please, sir, Kheerat Chandra Maharana. Thank you, sir. First of all, I would like to ask whether I am audible clearly or not. You are very much audible, crystal clear. Please go Sure. ahead, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you. And the next thing I would like to ask all the learners that what should be my language, whether I should explain in English or in Hindi or in Odia, whatever the learners want. Which language the learners would they should be more comfortable in listening the topic.
The learners can type in the chat box also. Okay. Done. One response is there, and somebody has asked about, has requested about to be explained in Hindi. Okay, done. So today the topic is foundations of finance. Okay, so it is coming under your MCO 6, block 1. And MCO 6, the topic, the course name is Financial Management. And Foundation of Finance is your block 1. So we will be covering the block 1, all the units, and except the valuation of securities. Because the rest of thing, what I am going to explain today, this actually covers one session already. This will cover one session already. So the valuation of securities and bonds we'll be discussing in the next class. Okay. And so the first slide is all about the introductory part of finance. So what do we mean by finance? Finance हमारे लिए क्या है? फिनेंस हमारे लिए क्या है, मतलब जैसे कि पृथ्वीराज सर ने ऑलरेडी एक बेसिक इंट्रोडक्शन दे दिया है फिनेंस के बारे में. सो फिनेंस कैन बी डिफाइंड एज द प्रोविजन ऑफ मनी एट द टाइम व्हेन इट इज रिक्वायर्ड. प्रोविजन ऑफ मनी मींस वी शुड ऑलवेज हैव सफिशियंट फंड इन ऑर्डर टू मीट आवर वेरियस रिक्वायरमेंट्स दैट आर वेरियस रिक्वायरमेंट्स ऑफ आवर बिजनेस. ओके, सो any business concern need finance to meet their requirement in the economic world. Okay, so any kind of business activities also depends on the finance. So finance is the lifeblood of any business concern. Okay, so hence it is called the lifeblood of the business. Whether the business concern is big, small, they need फाइनेंस टू फुलफिल देयर बिजनेस एक्टिविटी. सो बिजनेस बड़ा हो छोटा हो, कोई सा भी बिजनेस हो, बिजनेस को फाइनेंस चाहिए. टू फाइनेंस क्या करता है, बिजनेस को फीडिंग देता है. क्लियर, फीडिंग देता है बिजनेस चलने के लिए. राइट, देन विदाउट एडिक्वेट फाइनेंस नो एंटरप्राइज कैन पॉसिबली अकॉम्प्लिश इट्स ऑब्जेक्टिव. सो द बेसिक ऑब्जेक्टिव ऑफ एनी एंटरप्राइज और एनी बिजनेस कंसर्न is to maximize the profit. हमको business किस लिए चाहिए, हमको business चाहिए हमको profit earn करने के लिए, हमको large scale economies में operate करने के लिए. wealth maximization is also a basic objective of any business concern. So इस सब के लिए क्या चाहिए, हमको feeding चाहिए, किस चीज का, finance का. So sufficient finance no business can survive. Clear, then financial management का एक है यहाँ पे. financial management is defined as the dealing and analyzing of money and investments for the person or a business to help business decision. so finance क्या होता है, financial management means financial management consist of two words, that is finance and management. as Prithviraj sir has already told, finance management of finance is called financial management. so management अपने फाइनेंस को हम कैसे मैनेज करेंगे, तो मैनेज करने के लिए हमको क्या चाहिए, मैनेज करने के लिए हमको फ्लो ऑफ फंड्स विद इन द ऑर्गेनाइजेशन. सो फाइनेंस क्या है, व्हाट आर फाइनेंशियल मैनेजमेंट इज नथिंग बट मैनेजिंग द सोर्सेस एंड एप्लीकेशन ऑफ फंड्स. सोर्सेस मींस व्हाट आर द वेरियस सोर्सेस फ्रॉम व्हिच फाइनेंस कैन बी रेज्ड, the first point. and the next point is what are those applications or how we are going to utilize those funds. so any activity which is involved in managing sources and application or utilization of fund is called financial management. the sources must be authentic and sources must be right sources from whom the finance is going to be raised. And the application or the area
or the utilization area, that also should be very much authentic and proper, so that the proper source from the proper source funds can be raised, so also we can utilize those funds in appropriate place. That is all about financial management. Okay, so proper financial management very much leads to achieve the various organizational objectives. Then types of finance, actually types of finance means the finance can be public finance or private finance. Okay, the public finance means which is concerned with the revenue and disbursement of government, such as central government, state government, or semi-government, or the various financial matters. So public finance deals with the requirements, receipt and disbursement of funds in the government institution. Government institutions may be what? Maybe either it may be state government, local government, or it may be central government. Otherwise, in other hand, private finance means it is concerned with the requirements, receipt and disbursement of fund in case of a individual. Clear? In case of an individual, a profit seeking business organization or a non-profit organization, because private finance means which is non-public finance. Clear? So finance is the as we already have discussed, finance is one of the important and integral part of any business concern. Hence, it plays a major role in every part of business activities. Clear? So we have already discussed about private finance and public finance, and what are the distinction between private and public finance. Clear? Again, I am repeating, public finance concerned with the receipt and disbursement of funds in the government institutions. Clear? And the finance which are not public finance, but those can be called as private finance, which is concerned with the requirement and receipts of funds, and also disbursement of funds in case of private individual or a private entity. Then the next point is business finance. So business finance means the funds and credit employed in the business. Finance is the foundation of business, as all of us know. So financial requirements are purchase of assets, purchase of goods or raw materials, and includes other economic activities also. So business finance means financing the business activities. Business activities means all those economic activities which are concerned with production, consumption and distribution of goods and services. So basically economic activities includes these three terms. So business finance means all those business activities are to be funded with sufficient finance. So this is called about business finance. So as you all can see the slide, business finance comprises of two words, that is business and finance. So three main approaches to finance are providing of funds, finance to cash, raising funds and their effective utilization, as these three points we have already discussed earlier. Then classification of business finance. Okay, तो क्लासिफिकेशन ऑफ बिजनेस फाइनेंस क्या है? क्लासिफिकेशन है एक्चुअली हमारा दो तरीके का बिजनेस फाइनेंस हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पे. फर्स्ट है हमारा डेब्ट फाइनेंस एंड सेकंड है हमारा इक्विटी फाइनेंस. बट इन स्लाइड शो दिस इज एन अदर बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन, दैट इज सोल प्रोप्राइटरी फाइनेंस, पार्टनरशिप फाइनेंस एंड कॉर्पोरेट फाइनेंस. तो सोल प्रोप्राइटरी फाइनेंस मतलब हम लोगों को ऑलरेडी पता है व्हाट डू वी मीन बाय सोल प्रोप्राइटर. सोल प्रोप्राइटर मींस वन मैन बिजनेस. ही ऑपरेट्स और ही मैनेजेस द बिजनेस, इन्वेस्ट ऑफ हिज ओन एंड शेयर्स ऑल द प्रॉफिट्स एंड लॉस अराइजेस देयर फ्रॉम. सो एक बंदा होता है, एक आदमी जो कि इन्वेस्ट करता है, तो उसके लिए फाइनेंस क्या है? तो वो कहाँ से फाइनेंस रेज करेगा और कहाँ पे फाइनेंस को प्रॉपरली यूटिलाइज करेगा इन हिज बिजनेस, दैट इज ऑल अबाउट योर सोल प्रोप्राइटरी फाइनेंस. एंड सेकंड इज फाइनेंस. तो पार्टनरशिप वहां पे जैसे कि हम
वहां पे, तो वहां पे कैसे हम लोग लाएंगे बिजनेस और कहां कहां से हम फाइनेंस रेज करेंगे, और दैट शुड बी यूटिलाइज इन ए प्रॉपर वे इन केस ऑफ पार्टनरशिप फाइनेंस ऑल्सो. एंड थर्ड वन इज अवर कॉर्पोरेट फाइनेंस. तो कॉर्पोरेट फाइनेंस में क्या होता है, हम लोग शेयर्स इशू करते हैं मोस्टली, जो कि पब्लिक कंपनी है वो लोग शेयर इशू करेंगे, और जो कि प्राइवेट कंपनी है वो ओन इन्वेस्टमेंट से काम करेंगे. तो पब्लिक कंपनी शेयर इशू करता है और पब्लिक इन्वेस्ट करती है वो कंपनी में से. तो वो तीनों फॉर्म्स ऑफ बिजनेस को फाइनेंस रिक्वायर, फाइनेंस की जरूरत है. वो लोग कहाँ से फंड लाएंगे और कहाँ उनका प्रॉपर यूटिलाइजेशन होगा रिगार्डिंग टू मीट ऑल द बिजनेस एक्टिविटीज. क्लियर? और हम लोग अभी जस्ट डिस्कस कर रहे थे डेप्ट फाइनेंस और इक्विटी फाइनेंस में. तो डेप्ट फाइनेंसिंग क्या है, इट इज द फंड बोरोड फ्रॉम ए लैंडर, क्लियर, एंड रिपेड विद इंटरेस्ट. ओके, बोरोड फ्रॉम ए लैंडर एंड रिपेड विद इंटरेस्ट मीन्स जो डेप्ट फाइनेंस है, जैसे कि कंपनी हम डिबेंचर इशू करते हैं. डिबेंचर क्या है, डिबेंचर इज लाइक ए लोन, इट इज एन एक्नोलेजमेंट ऑफ ए डेप्ट. सो इट इज लाइक ए लोन, मतलब ये डिबेंचर किसको मतलब किसको इशू होता है, क्रिएटर लोग. तो जो जहां जो लोग कंपनी में इशू इन्वेस्ट करेंगे एज लोन, जो कंपनी को लोन देंगे, तो हम लोग उनको डिबेंचर इशू कर देंगे. तो कंपनी जब प्रॉफिट कमाएगा तो डिबेंचर के ऊपर हम लोग उनको इंटरेस्ट देंगे. तो डिबेंचर इज ए डेप्ट फाइनेंसिंग. तो कंपनी को हम लोग जो सोर्स में आएगा डिबेंचर के थ्रू से, दैट विल बी कॉल्ड एज डेप्ट फाइनेंसिंग. एंड इक्विटी फाइनेंसिंग इज द अनदर सोर्स. इक्विटी फाइनेंसिंग मतलब क्या है, वो होता है कैपिटल एक्सचेंज फॉर ए पार्ट ownership shares in the company. It means जो company share issue करेंगे, shareholders लोग company के ऊपर invest करेंगे by purchasing the company's share. That is known as equity financing. क्योंकि equity मतलब क्या है, net worth. तो यहाँ पे company में जो invest करेंगे वो company के owner हो गए. तो these are the basic difference between debt financing and equity financing. Then फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ये कि हमने ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं. प्लानिंग एंड कंट्रोलिंग ऑफ फर्म्स फाइनेंशियल रिसोर्सेज. क्लियर? प्लानिंग एंड कंट्रोलिंग ऑफ फर्म्स फाइनेंशियल रिसोर्सेज. सो पृथ्वीराज सर ने जैसे कि पहले ही बोला है कि बिजनेस सॉरी मैनेजमेंट इज ऑल अबाउट मैनेजिंग ऑल द फंक्शंस ऑफ बिजनेस. तो फंक्शंस क्या होता है, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग, coordinating and controlling. So these are the basic function of any management process. So management function starts from planning and ends with controlling. So यहाँ पे financial resource कहाँ से आएगा, कितना amount का आएगा, कहाँ कहाँ कौन कौन invest करने वाले हैं, what are the potential of the issuer. So ये सब को आप माइंड में रख करके फाइनेंस को आपको रेज करना पड़ेगा. तो ये है प्लानिंग ऑफ द फाइनेंशियल रिसोर्सेज. क्लियर? तो प्रॉपर प्लानिंग अगर नहीं होगा, गलत सोर्स से हम लोग फाइनेंस उठा देंगे, तो वो फिर बाद में इट विल द बिजनेस विल फेस वेरियस प्रॉब्लम्स इन द फ्यूचर. सो प्लानिंग को हमको क्या, सो फाइनेंशियल रिसोर्स को हम लोग प्रॉपर प्लान करके हमको रेज करना पड़ेगा. एंड ऑल्सो वी शुड हैव प्रॉपर कंट्रोल. प्रॉपर कंट्रोल मीन्स यहाँ पे आ जाता है एप्लीकेशन और यूटिलाइजेशन ऑफ फंड. हमको ठीक से यूटिलाइज हो रहा है या नहीं, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ द फाइनेंशियल रिसोर्सेज हो रहा है या नहीं, तो ये सबको हमको लुकआउट करना पड़ेगा. सो दिस इज ऑल अबाउट फाइनेंशियल मैनेजमेंट. सो सेकेंड पॉइंट में मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ कि दीज आर द सोर्सेज एंड एप्लीकेशन ऑफ फंड. सो देर इज एन अदर डेफिनेशन ऑल्सो, इट इज बाय फिलिपटर्स, और उनके हिसाब से फाइनेंशियल मैनेजमेंट इज कंसर्न विद द मैनेजरियल डिसीजंस दैट रिजल्ट इन द एक्विजिशन एंड फाइनेंसिंग ऑफ शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म क्रेडिट ऑफ द फंड. तो ये क्या है, इट इज कंसर्न विद द मैनेजरियल डिसीजन बिकॉज इट इज ए वेरी क्रूशियल डिसीजन विच आर टू बी टेकन बाय द फाइनेंशियल मैनेजर. क्लियर? डिसीजन रिगार्डिंग व्हाट, डिसीजन रिगार्डिंग what are the acquisition. Acquisition means the process of acquisition, the sources of acquisition, and financing. Financing means here it is utilization and utilization of fund in which area, in various short term and long term credits of the firm. Clear? So short term and long term credit of the firm we will be discussing in the subsequent slides. Clear? Then the nature of financial management. Nature of financial management means these are the points. Nature of financial management, one second.
So the first point is specialized branch of general management. Clear? General management actually, the basic functions of various business is production function, marketing function, HR function. So these are the functions, and the functions of management is starts with planning and ends with controlling of the firm's resources. So unlike other branches of business, the financial management is also, it requires very much attention, and it requires very much skill and experience to manage the finance of a business concern. So it is a very specialized part. So it can also be said that it is a specialized part of any general management of a business. The second part is integral part of management, because all those functions and all those areas of the business requires finance. So finance is can be called as the integral part, or it occupies the central position in an organization. So finance सबके लिए जरूरी है. तो finance को हम लोग central part में हम लोग उसको consider कर सकते हैं, क्योंकि in every activity, in regarding production we need finance, regarding marketing we need finance, regarding management of human resource we need finance. So regarding planning and controlling every activity, whatever is done in a business requires finance. So it occupies the central position in any organization. Clear? The next point is both art as well as science. Clear? अभी हम बोलेंगे कि financial management क्या है, ये whether it is an art or a science. Okay, तो हम लोग बोलेंगे कि financial management दोनों है, मतलब it has its own principles, rules and techniques. Clear? So science जैसे कि science का खुद का साइंस का जैसे खुद का प्रिंसिपल होता है, रूल्स होता है, टेक्निक्स होता है. क्लियर? तो इसी तरीके से फाइनेंशियल मैनेजमेंट का रूल्स, प्रिंसिपल्स एंड टेक्निक्स होता है. जैसे कि हमारा कैपिटल बजटिंग हुआ, और रिगार्डिंग कैलकुलेशन ऑफ वेरियस फाइनेंशियल मेजर्स हम लोग स्टैटिस्टिकल मेथड यूज करते हैं. कंप्यूटर एप्लीकेशन यूज हो रहा है अभी फाइनेंशियल मैनेजमेंट के लिए, तो हाउ टू मैनेज आवर फाइनेंस. सो ये सब रूल्स प्रिंसिपल्स जो होता है, ये ऑल टेक्निक्स, ऑल दीज ऑल आर साइंटिफिक टर्म. सो फाइनेंशियल मैनेजमेंट कैन ऑल्सो कैन बी कंसिडर्ड एज ए साइंस. एंड यहाँ पे क्या होता है कि जो इट इज ऑल्सो प्रैक्टाइज, मतलब क्या, जितना ये फील्ड पे जो जितना काम करेगा उसका स्किल और उसका एक्सपीरियंस के बेसिस पर वो उसका और मैच्योरिटी के बेसिस पर वो फाइनेंशियल डिसीजन, सच एज क्रूशियल फाइनेंशियल डिसीजन, वो जल्दी से जल्दी ले पाएगा. सो इट इज ऑल्सो प्रैक्टाइज बाय फाइनेंशियल मैनेजर. क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट इज ग्रोइंग एज ए प्रोफेशन, मतलब यहाँ पे जैसे कि हम लोग इवोल्यूशन ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग पढ़ेंगे. तो यहाँ पे क्या होता है कि इट प्रोवाइड्स वेरियस फाइनेंशियल सर्विसेज. क्लियर? प्रोफेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज लाइक प्लानिंग, एक्विजिशन एंड इफेक्टिव यूटिलाइजेशन ऑफ फाइनेंशियल रिसोर्सेज फॉर द फाइनेंशियल नीड ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन. सो दिस इज डे बाय डे द फाइनेंशियल मैनेजर्स और द आर्ट ऑफ मैनेजिंग द फाइनेंस इज ग्रोइंग एज ए profession also. Clear? Then multidisciplinary approach. Multidisciplinary मतलब यहाँ जो financial management जो subject हम लोग पढ़ रहे हैं अभी, वो बहुत सारे discipline में already वो लोग बहुत लोग मतलब already पढ़ रहे हैं. Not only in the field of commerce, in the field of management also they are studying financial management. और finance एक special paper भी रहता है, MBA in finance जो बोलते हो. तो in accounting हम लोग एक finance के accounting में भी finance पढ़ाया जाता है. और in economics also finance is a very important topic in the study of economics also. So financial management is multidisciplinary. Okay. So यहाँ पे next है focus on valuation of firms. Okay, valuation of firms मतलब एक firm का जो besides profit maximization, the another objective is maximize the stockholders' wealth. तो जितने भी स्टॉक होल्डर्स हैं उनका वेल्थ मैक्सिमाइजेशन यहाँ पे होता है, कि ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट फोकस करता है टू मैक्सिमाइज द स्टॉक होल्डर्स वेल्थ. तो ये होता है हमारा फोकस, मेन फोकस ऑफ वैल्यूएशन ऑफ फर्म. क्लियर?
तो नेक्स्ट पॉइंट इज ऑर्गेनिक फंक्शन मतलब जो फंक्शन हमारा सो मोटो नेसेसरी रहता है, क्लियर। इसके लिए एक स्पेसिफिकली और कस्टमाइज्ड फंक्शन की जरूरत नहीं, ऑर्गेनिक मतलब सो मोटो वो फंक्शन को हमको कंप्लीट करना पड़ेगा, सो मोटो उसको इंप्लीमेंट करना पड़ेगा, राइट। तो यहाँ पे होगा कि इट इज नीडेड बाय ऑल द ऑर्गेनाइजेशन, क्लियर, वेदर बिग और स्मॉल और सोल ट्रेडर और एक कॉर्पोरेट, मतलब व्हाटएवर विल बी द फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, वेदर इट इज ए सोल ट्रेड फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, वेदर दैट देयर इज ए पार्टनरशिप, वेदर देयर इज कॉर्पोरेट फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, वेदर द साइज ऑफ द कंपनी इज स्मॉल और ए बिग ऑर्गेनाइजेशन, इन एवरी एस्पेक्ट ऑफ बिजनेस व्हाटएवर मे बी द साइज और व्हाटएवर मे बी द फॉर्म ऑफ द बिजनेस it is needed by every organizations. So finance is that much important. Clear? तो यहाँ पे next point है हमारा attainment of common objective. Attainment of common objective मतलब क्या? दो चीज हमारा objective रहता है in every business. The first objective is to earn profit and the second objective is to maximize our wealth. Clear? So the common objective रहता है हमारा. This is another nature of financial management that it leads to maximize our profit and also maximization of wealth. Okay, then the last is backbone of commerce and industry. Clear? तो बैकबोन जैसे कि हमने इससे पहले भी बोला कि इट इज एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन, इट इज द लाइफ ब्लड ऑफ बिजनेस, मतलब ये सबसे ज्यादा जरूरी है हमारा बिजनेस को चलाने के लिए, दिस इज कॉल्ड फाइनेंस. सो हमको कहाँ से रेज करना है फंड और कहाँ पे उसको इफेक्टिव यूटिलाइज करना है, तो ये होता है हमारा सर्वाइवल, ग्रोथ और एक्सपेंशन ऑफ ए फर्म. सर्वाइवल मतलब हमको बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को सर्वाइव करने के लिए, और ग्रोथ मतलब हमारा बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को डेवलप करने के लिए, उसको वेरियस ग्रोथ एस्पेक्ट्स के लिए भी, और एक्सपेंशन मतलब फार्म अगर एक्सपेंड करेगा तो भी हमको क्या चाहिए, फाइनेंस चाहिए. सो इट कैन बी ऑल्सो कॉल्ड एज द बैकबोन ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन, क्लियर. देन द नेक्स्ट स्लाइड, इवोल्यूशन ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट, राइट. सो इवोल्यूशन ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट मीन्स देर आर एक्चुअली थ्री फेजेस, एज ऑल ऑफ यू कैन सी द स्लाइड, देर इज ट्रेडिशनल फेज एंड द नेक्स्ट इज ट्रांजिशनल फेज एंड थर्ड इज मॉडर्न फेज. ओके, सो ट्रेडिशनल फेज क्या है, वहां पे क्या द फोकस ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट वॉज मेनली ऑन सर्टेन इवेंट्स इन द ट्रेडिशनल फेज. ये होता है हमारा फॉर्मेशन, इश्यू ऑफ कैपिटल, मेजर एक्सपेंशन, मर्जर, रीऑर्गेनाइजेशन एंड लिक्विडेशन इन द लाइफ सर्किल ऑफ ए फर्म. सो दीज आर द बेसिक इवेंट्स of any business organization. So traditional phase में क्या होगा, financial management is only confined to these above areas or these above events what I have already just discussed, that is issue of capital or major expansions, in case of merger, in case of reorganization and liquidation. Okay, after traditional phase there came transitional phase, clear. So transitional phase actually, traditional phase is the time of the before the 40s, clear. So next transitional phase begins around early 40s and continues through the early 50s, clear. So though the nature of financial management is almost similar to the traditional phase, but the greater emphasis or greater importance was given on the day-to-day problems faced by any financial manager, clear. In area of various areas such as the financial managers were facing different types of problems such as fund analysis, planning and control of fund. So in transitional phase of financial management, these two things are were given importance, that is of analysis of funds and planning and controlling of fund. So this is all about transitional phase, and after transitional phase then modern phase came. So modern phase actually began in the mid 50s, clear, and it has witnessed
It has witnessed the development with the infusion of ideas of economics theory. Clear? The main approach of financial management in this modern phase has become more analytical and more quantitative. Clear? More quantitative and more analytical. As we have already discussed that, financial management has its certain techniques, rules and principles. So this modern phase of financial management concentrate about the analytical part or the quantitative part, because we can analyze the capital structure, we can do capital budgeting, we can ascertain the cost of capital. So these are the various analysis and various formulas and techniques which has its own rules and principles. So the modern phase of financial management concentrated about the analytical part and also about the quantitative aspects of financial management. So this is all about evolution of financial management. Then you came to the importance of financial management. As I have already discussed more or less about this, but still I am just reading it out. Importance of financial management means helps in financial planning and successful promotion of a business. Okay. Helps in acquisition of funds when it required. Clear? Acquisition of funds means when jab fund ka zarurat hoga, tabhi फाइनेंशियल मैनेजमेंट हमको हेल्प करता है कि हाउ टू एक्वायर फंड एंड वेयर टू एक्वायर फंड एंड द फंड शुड बी एक्वायर्ड व्हेन इट इज रिक्वायर्ड. क्लियर? सो द टाइमिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. देन प्रॉपर यूज एंड एलोकेशन ऑफ फंड्स. सो इट इज ऑल अबाउट द यूटिलाइजेशन ऑफ फंड. Clear? Or proper implementation of the fund in those areas where the business is going to excel. So the funds should be utilized in a proper manner also. Then taking sound financial decision. Clear? So having a proper financial management system, we can decide various crucial financial decision. Clear? So financial management also helps in taking sound financial decision. Any wrong or any mistake, any wrong decision regarding financial matter, it actually leads to very unfavorable situation for any business, and it creates problem for smooth running of a business also. So taking sound financial decisions is also very important factor of financial management. Then the next point is improvising the profitability of financial control. Improvising the profitability means financial control is very much essential. So right from the financial planning to financial control, all the activities should be planned and implemented as per the requirement, so that we can improvise the profitability. Clear? We should control the finance in a proper way that leads to earn profitability, or that leads to generate more profit in a business concern, right? Then increasing the wealth of the investor and the nation. Clear? Increasing the wealth of investor matlab jo investor business mein invest kiye hain, तो उनको हम राइट तरीके से बिजनेस में इन्वेस्ट करके उनको रिटर्न उनको वापस देना पड़ेगा. तो इंक्रीजिंग वेल्थ ऑफ द इन्वेस्टर मतलब हु आर गोइंग टू इन्वेस्ट एंड हु आर ऑलरेडी इन्वेस्टेड इन ए फर्म, दे शुड गेट प्रॉपर रिटर्न. हाउ दे शुड गेट प्रॉपर रिटर्न? इफ द बिजनेस विल नॉट प्रॉस्पर देन दे कैनॉट गेट बैक देयर रिटर्न. सो इट इज वेरी एसेंशियल फॉर द बिजनेस टू यूटिलाइज देयर फंड इन ए प्रॉपर वे टू get to give them the return. So if every business increase the wealth of the investor and as well as the nation, means
the investment of every investor should be taken care of by every business. So this leads to the increase the wealth maximization of the total nation also. Then the next point is promoting and mobilizing individual and corporate saving. So hoarding of resources. Clear. Hoarding of resources is not a very good sign of any business concern. So resources should be mobilized. Resources should move from one hand to an other. So it promotes. We should promote the mobilizing of the resources. Means here mobilizing of the individual savings and also the corporate savings. So these are the basic importance of financial management. The next is content of financial management. Content of financial management means what are the various things that are included in financial management. So estimating financial requirement, jaise ki sabko pata hai, किसी भी बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए हमको फंड की जरूरत है, तो वो फंड हमको कितना चाहिए वो डिपेंड करता है कि हम लोग कौन सा बिजनेस शुरू करने वाले हैं। अगर छोटा बिजनेस है तो वी नीड शॉर्ट टर्म फंड और हमको बहुत स्मॉल अमाउंट ऑफ फंड चाहिए। अगर हम लोग बहुत बड़ा बिजनेस शुरू कर रहे हैं तो हमको द फंड साइज विल बी मोर लार्जर। सो एस्टिमेटिंग द फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट मतलब व्हाट एवर फाइनेंस और व्हाट एवर फंड वी रिक्वायर्ड वी शुड फर्स्ट एस्टिमेट। क्लियर। वी शुड फर्स्ट चेक आउट ए प्लान फॉर आवर फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स। क्लियर। तो एस्टिमेटिंग ऑफ शॉर्ट टर्म एज वेल एज लॉन्ग टर्म कैपिटल रिक्वायरमेंट। राइट। हमको शॉर्ट टर्म कैपिटल भी चाहिए और लॉन्ग टर्म कैपिटल भी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट आप आ जाओ यहाँ पे डिसाइडिंग द कैपिटल स्ट्रक्चर। राइट। हमको कैपिटल स्ट्रक्चर मतलब जैसे कि हमको दो तरीके का कैपिटल रहता है, एक रहता है हमारा फिक्स्ड कैपिटल और दूसरा रहता है हमारा वर्किंग कैपिटल। क्लियर। जैसे कि आप लोगों को थोड़ा बहुत आइडिया हो जाएगा वहां पे कि फिक्स्ड कैपिटल मतलब जो फिक्स्ड इन नेचर रहता है और जो कि हमको इन्वेस्ट करना पड़ता है टू फॉर द एक्विजिशन ऑफ फिक्स्ड और लॉन्ग टर्म एसेट्स। जो कैपिटल हमारा फिक्स्ड एसेट्स और लॉन्ग टर्म एसेट्स को एक्वायर करने के लिए इन्वेस्ट किया जाता है वो हो जाता है हमारा फिक्स्ड कैपिटल। और वो फिक्स्ड कैपिटल जहाँ पे इन्वेस्ट होता है तो वो चीज हमारा बिजनेस में बहुत दिन रहता है और बिजनेस को बेनिफिट भी बहुत दिन तक देता है। सपोज कैपिटल इन्वेस्टेड और जैसे कि फिक्स्ड कैपिटल हम लोग इन्वेस्ट किए कहाँ पे, लैंड खरीदने के लिए, बिल्डिंग खरीदने के लिए, मशीनरी खरीदने के लिए। सो दीज इन्वेस्टमेंट आर आवर फिक्स्ड कैपिटल। और दूसरा रहता है हमारा वर्किंग कैपिटल। वर्किंग कैपिटल क्या रहता है? वर्किंग कैपिटल इज रिक्वायर्ड फॉर एनी बिजनेस विच इज फॉर द रनिंग ऑफ डे टू डे बिजनेस एक्टिविटी। सो इसलिए हमको बोला जाता है कि वर्किंग कैपिटल इज द डिफरेंस बिटवीन करंट एसेट्स एंड द करंट लाइबिलिटी। राइट। तो यहाँ पे वर्किंग कैपिटल किस लिए यूज होता है? वर्किंग कैपिटल यूज होता है हमारा बिजनेस का डे टू डे एक्सपेंसेस। डे टू डे एक्सपेंस मतलब क्या हुआ? हमारा जो जैसे कि हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स हुआ, जैसे कि सैलरी हम लोग दिए, रेंट दिए, इंश्योरेंस प्रीमियम दिए, एडवर्टाइजिंग कॉस्ट दिए, प्रमोशनल एक्सपेंसेस हुआ, डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस हुआ, तो ये सब क्या है? हमको करना ही पड़ेगा। तो डे टू डे एक्सपेंडिचर के लिए हमको ये कैपिटल चाहिए। तो कैपिटल कैन बी डिवाइडेड एज फिक्स्ड कैपिटल एंड वर्किंग कैपिटल। जो कि फिक्स्ड कैपिटल होता है वो फिक्स्ड इन नेचर होता है और जो लॉन्ग टर्म एसेट्स और लॉन्ग टर्म प्रॉपर्टीज के ऊपर इन्वेस्ट होता है। और वर्किंग कैपिटल ऑन द अदर हैंड हमको चाहिए इसलिए कि हमको डे टू डे बिजनेस हम लोग रन कर सकेंगे। तो दिस इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन फिक्स्ड कैपिटल एंड वर्किंग कैपिटल। अब नेक्स्ट पॉइंट में आ जाओ, सिलेक्टिंग सोर्स ऑफ फाइनेंस। सोर्स ऑफ फाइनेंस मतलब ये हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, जैसे कि व्हाट आर द प्रोबेबल सोर्स ऑफ फाइनेंस। तो सोर्स ऑफ फाइनेंस क्या होगा? शेयर कैपिटल, मैं पहले ही बोल चुका हूँ। डिबेंचर, ये भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, बहुत सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं जहाँ पे हम लोग लोन की तरह मतलब हम लोग कैपिटल रेज कर सकते हैं फ्रॉम वेरियस फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। कमर्शियल बैंक से भी हम लोग, कमर्शियल बैंक कैन बी ऑल्सो ए वेरी इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ फाइनेंस। पब्लिक डिपॉजिट को हम लोग यूज कर सकते हैं ऑफ ए इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ फाइनेंस। सो हम लोगों को सिलेक्ट करना पड़ेगा कि हमको बिजनेस रन करने के लिए जो भी फाइनेंस चाहिए,
सो हम कौन कौन से सोर्स से लाएंगे, सो कौन कौन से सोर्स से लाने लाएंगे और आर द सोर्स आर ऑथेंटिक और प्रॉपर, और हम लोग वो सोर्स में फंड लाने के बाद हम उसको फिर वापस करना पड़ेगा. सो इट इज़ ए वेरी इम्पोर्टेंट थिंग ऑफ सिलेक्टिंग द सोर्स ऑफ फाइनेंस और व्हाट आर द प्रोबेबल और व्हाट आर द सोर्सेज फ्रॉम व्हिच फाइनेंस कैन बी रेज्ड. देन नेक्स्ट पॉइंट में आप आ जाओ, प्रॉपर कैश मैनेजमेंट. ओके, सो कैश हमको किस लिए चाहिए? कैश इसलिए चाहिए क्योंकि हम लोग रॉ मटेरियल परचेज खर्च करने के लिए चाहिए. जैसे कि हमको जो लोग भी ट्रेडिंग पर्पज में है, जो लोग भी प्रोडक्शन और मैन्युफैक्चरिंग लाइन में है, उन लोगों को चाहिए कैश. किस लिए चाहिए? रॉ मटेरियल वो लोग खरीदेंगे और पेमेंट्स करेंगे किसको? क्रेडिटर्स को करेंगे और डे टू डे एक्सपेंसेस भी उनको पेमेंट करना है. सो दीज आर द टू फॉर दिस पर्पज कैश इज वेरी मच रिक्वायर्ड. कैश मतलब क्या होता है वहां पे? द रेडी कैश जो हम लोग इंस्टेंट पेमेंट कर सकेंगे. और सोर्सेस ऑफ कैश क्या क्या है? जैसे कि कैश सेल्स हो गया, हमको वहां पे कैश मिल गया और डेटर्स लोगों से हम लोग कलेक्ट किए, क्लियर, तो वो लोग वहां से हमको कैश मिल गया. तो द प्रॉपर कैश मैनेजमेंट इज ऑल्सो वेरी मच नेसेसरी. सो कैश मैनेजमेंट मतलब क्या हम लोग बोल सकते हैं? द इनफ्लो एंड आउटफ्लो ऑफ द कैश, राइट. तो यहाँ पे एक प्रिंसिपल हम लोग एक ले सकते हैं क्योंकि कैश अगर शॉर्टेज हुआ तो प्रॉब्लम, कैश अगर आइडियल पड़ा रहा मतलब कैश मोबिलाइज नहीं हुआ, कैश प्रॉपर यूटिलाइज नहीं हुआ, तब भी प्रॉब्लम. सो दोनों केस में हमको प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा क्योंकि बिजनेस में मोबिलाइजिंग ऑफ रिसोर्स है जो हम लोग पहले ही डिस्कस कर चुके हैं. तो कैश को हमारा जो कलेक्ट होगा प्रॉपरली उसको अगेन वी शुड इन्वेस्ट, क्लियर. तो यहाँ पे जो कैश जो रिक्वायरमेंट होता है जो कि पहले भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, वहाँ पे परचेज ऑफ रॉ मटेरियल, मेक पेमेंट्स टू द क्रेडिटर्स एंड ऑल्सो मीट द डे टू डे एक्सपेंसेस, राइट. सो ये अगेन वो प्रिंसिपल मैं और एक बार बोल रहा हूँ क्योंकि जो कैश शॉर्ट हो गया वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा और कैश अगर आइडियल पड़ा रहा तो भी प्रॉब्लम क्रिएट करेगा. द नेक्स्ट पॉइंट इज इम्प्लीमेंटिंग फाइनेंशियल कंट्रोल. फाइनेंशियल कंट्रोल मतलब जो ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, फाइनेंस को हमको कंट्रोल करना पड़ेगा. फाइनेंस अगर मतलब व्हेन इट इज आउट ऑफ कंट्रोल एंड व्हेन इट इज बियॉन्ड द कैपेसिटी ऑफ एनी बिजनेस कंसर्न टू कंट्रोल, देन इट क्रिएट्स प्रॉब्लम ऑफ एनी बिजनेस कंसर्न. सो हमारे पास बहुत सारे कंट्रोलिंग डिवाइसेस हैं जैसे कि ROI. ROI मतलब रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट. रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट को हम लोग ROI बोलते हैं. व्हाट एवर अमाउंट वी इन्वेस्ट वी मस्ट एक्सपेक्ट सम रिटर्न. सो जो भी ऑर्गेनाइजेशन और जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो, जो भी हमारा सपोर्ट करेगा बिजनेस को, तो वो क्या करेगा? मैं जहां पे भी इन्वेस्ट करूंगा मैं कुछ रिटर्न एक्सपेक्ट करूंगा. तो ROI is a maybe the best ROI may be the best tools for the controlling of the finance. मतलब क्योंकि हमको directly calculate करने से मिल जाएगा यहाँ पे कि हमको return कितना मिल रहा है, clear. Then budgetary control, ये और एक tool है. budgetary control मतलब जो भी खर्चा हमारा होगा उसको हम लोग उसका प्लानिंग करते हैं पहले, तो बजट उसका रेडी होता है. बजट मतलब जो भी खर्चा हम लोग फ्यूचर में करने वाले हैं उसका एक एस्टीमेट है, दिस इज कॉल्ड बजट. सो जितना भी हम लोग एस्टीमेट किए हैं उसी हिसाब से हम लोगों का खर्चा हो रहा है या नहीं. अगर ज्यादा हो जाएगा तो बजट एक्सीड कर जाएगा, क्लियर. अगर कम हो जाएगा तो इट इज ए गुड साइन क्योंकि बजट के अंदर वो खर्चा हो रहा है. सो और भी बहुत सारा कंट्रोलिंग टूल्स है टू कंट्रोल आवर फाइनेंस, दैट इज ब्रेक इवन एनालिसिस. ब्रेक इवन एनालिसिस मतलब एक पॉइंट रहता है जहां पर टोटल कॉस्ट इज इक्वल टू टोटल सेल्स. मतलब बिजनेस में जितना हम लोग इन्वेस्ट कर चुके हैं और टोटल सेल्स मतलब जितना हमारा सेल्स के थ्रू रेवेन्यू आ रहा है तो वो इक्वल हो जाएगा. उसके अगर बियॉन्ड वो पॉइंट के अगर बियॉन्ड हम लोग चले जाते हैं वी रीच एट आवर प्रॉफिट और वहां से प्रॉफिट अर्न करना स्टार्ट होता है हमारा. तो ये एक और एक टूल्स है हमारा फाइनेंशियल कंट्रोल करने के लिए. और एक रेशियो एनालिसिस, तो वेरियस फाइनेंशियल रेशियोज आर ऑल्सो देयर, क्लियर, और विच कैन बी यूज एज ए टूल और ए वेरी इफेक्टिव टूल फॉर कंट्रोलिंग आवर फाइनेंस. ओके, देन
देन यहाँ पे आ जाओ ऑब्जेक्टिव ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट, राइट। ऑब्जेक्टिव ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट मीन्स दो ऑब्जेक्टिव है, फर्स्ट है हमारा प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, नेक्स्ट है हमारा वेल्थ मैक्सिमाइजेशन। ओके, सो यहाँ पे प्रॉफिट क्या है, इट बिजनेस के बिजनेस का फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ऑब्जेक्टिव ऑफ एनी बिजनेस इज टू अर्न प्रॉफिट, इट इज द अल्टीमेट एम ऑफ एनी बिजनेस कंसर्न, क्योंकि बिना प्रॉफिट के कोई भी बिजनेस रन नहीं कर सकता, राइट। सो प्रॉफिट कैन बी कॉल्ड एज द मेजरिंग पैरामीटर ऑफ कैन बी कॉल्ड एज ए इंपॉर्टेंट पैरामीटर ऑफ मेजरिंग द एफिशिएंसी ऑफ एनी बिजनेस कंसर्न, राइट। और इट शोज द करेंट पोजिशन ऑल्सो, क्योंकि अगर प्रॉफिट कमा रहा है बिजनेस तो नेचुरली वो एक्सपैंड करेगा, क्लियर। तो करंट पोजीशन और करंट फाइनेंशियल स्टेटस भी हम लोग प्रॉफिट से हम उसको जज कर सकते हैं, क्योंकि प्रॉफिट अगर हम लोग इस साल 10 रुपए कमाए, नेक्स्ट साल 15 रुपए कमाए, नेक्स्ट साल 20 रुपए कमाए, मतलब प्रॉफिट, वी आर अर्निंग प्रॉफिट एंड द प्रॉफिट इज इंक्रीजिंग ईयर बाय ईयर, सो इट इज अ वेरी गुड साइन। सो ये क्या करता है, ये हमको डेवलपमेंट ग्रोथ और एक्सपेंशन ऑफ बिजनेस की उसकी ओर हमको ले जाएगा। सो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन इज इन important parameter of measuring the efficiency of any business concern. The next objective of any financial, the next objective of financial management is to wealth maximization. Wealth maximization मतलब ये क्या है, हमारा modern approach में जाएगा, clear, which involves latest innovations, improvements in the field of business concern. So apart from profit, हमको और क्या क्या चीज मैक्सिमाइज करना पड़ेगा, जैसे कि हमारा इनोवेशन है, इनोवेशन मतलब हम लोग अगर इनोवेट नहीं करेंगे, हम लोग अगर टेक्नोलॉजी के साथ पैरेलली हम लोग नहीं जा सकते, हम लोग ऑटोमेशन सिस्टम नहीं ला सकते, मतलब व्हाट एवर न्यू इनोवेशंस, क्लियर। इनोवेशंस ऑल्सो इंक्लूड्स इनोवेशंस ऑफ न्यू स्ट्रेटेजी ऑल्सो, सो दीज आर कॉल्ड एज व्हाट हमारा जो इम्प्रूवमेंट रहता है, ऑल इनोवेशंस एंड इम्प्रूवमेंट्स। तो अपार्ट फ्रॉम प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन दीज आर कॉल्ड द वेल्थ, सो इस वेल्थ मैक्सिमाइजेशन भी साइड बाय साइड हमारा बहुत जरूरी है, क्लियर। वेल्थ क्या होगा, हमारा शेयर होल्डर्स वेल्थ हो सकता है, वेल्थ ऑफ द पर्सन हो सकता है हु आर इन्वॉल्व इन एनी बिजनेस कंसर्न, राइट। ओके, तो वेल्थ मैक्सिमाइजेशन क्या होता है, मैक्सिमाइजेशन ऑफ नेट प्रेजेंट वर्थ, प्रेजेंट नेट प्रेजेंट वर्थ मतलब हमारा जो कैपिटल है, प्रॉफिट अर्न के साथ हमको प्रॉफिट अगर इंक्रीज होगा सो फार सो गुड, देन उसके साथ हमको नेटवर्थ में भी इंक्रीज चाहिए, हमारा जो कैपिटल है दैट ऑल्सो बी मैक्सिमाइज्ड, क्लियर। वैल्यू मैक्सिमाइजेशन होता है हमारा, जो कि हम लोग पहले अभी जस्ट डिस्कस किए, और नेट प्रेजेंट वर्थ मैक्सिमाइजेशन, राइट। सो दिस इज ऑल अबाउट वेल्थ मैक्सिमाइजेशन ऑफ एनी बिजनेस। देन डिसीजंस, फाइनेंशियल मैनेजमेंट में कौन कौन सा डिसीजन हमारा रहता है, तो तीन डिसीजन हमारा रहता है फाइनेंशियल मैनेजमेंट में। फर्स्ट इज अवर इन्वेस्टमेंट डिसीजन, सेकंड इज अवर फाइनेंशियल डिसीजन, थर्ड इज अवर डिविडेंड डिसीजन। ओके, सो इन्वेस्टमेंट डिसीजन मतलब कहाँ पे हम लोग इन्वेस्ट करने वाले हैं। सो इन्वेस्टमेंट डिसीजन इंक्लूड लॉन्ग टर्म एंड शॉर्ट टर्म, राइट। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट डिसीजन इज आवर कैपिटल बजटिंग, कैपिटल बजटिंग मतलब जो लॉन्ग टर्म डिसीजन हम लोग लेंगे उसका, उसको हम लोग बोलते हैं कि कैपिटल बजटिंग। सो हमको प्री प्लान करना पड़ेगा, एक प्लान चेकआउट करना पड़ेगा रिगार्डिंग द लॉन्ग टर्म बजटिंग, क्योंकि हमको लॉन्ग टर्म मतलब उस वो अमाउंट भी बहुत ज्यादा होगा, तो ज्यादा अमाउंट हम जहाँ पे भी इन्वेस्ट करेंगे, वी नीड ए प्लान, वी नीड ए बजट, सो दैट इज कॉल्ड एज योर कैपिटल बजटिंग। और शॉर्ट टर्म कैपिटल जो होता है हमारा इन्वेस्टमेंट डिसीजन, वो जनरली होता है हमारा वर्किंग कैपिटल। वर्किंग कैपिटल जैसे कि हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं, जैसे कि हमारा वर्किंग कैपिटल डे टू डे बिजनेस को दर्शाता है, मतलब डे टू डे बिजनेस का जितना भी खर्चा है वो मीट करने के लिए जो कैपिटल हमको चाहिए उसको हम बोलते हैं वर्किंग कैपिटल। उसके बाद और दो डिसीजन है, दैट इज योर फाइनेंसिंग डिसीजन एंड डिविडेंड डिसीजन। फाइनेंसिंग डिसीजन मतलब द कैपिटल मिक्स,
क्लियर। कैपिटल मिक्स मतलब हमको कितना फिक्स्ड कैपिटल चाहिए और कितना वर्किंग कैपिटल चाहिए, उसका एक कैपिटल मिक्स होता है, दैट इज द वेरी दैट इज बहुत वाइटल है। मतलब जैसे कि हम लोग अभी डिस्कस किए कि कैपिटल जो होता है हमारा फिक्स्ड कैपिटल, वो होता है हमारा लॉन्ग टर्म एसेट्स के ऊपर इन्वेस्ट किया जाता है, और वर्किंग कैपिटल होता है हमारा जो डे टू डे बिजनेस को मीट करने के लिए इन्वेस्ट किया जाता है। सो उसका एक रेशियो होता है, तो फिक्स्ड कैपिटल और वर्किंग कैपिटल दोनों मिला करके हमारा एक कैपिटल मिक्स बनेगा, तो उसका प्रोपोर्शन कितना रहेगा, राइट। और एक चीज रहता है फाइनेंशियल डिसीजन में, द रेशियो ऑफ डेप्ट एंड इक्विटी। रेशियो ऑफ डेप्ट एंड इक्विटी मतलब कितना ओन इन्वेस्टमेंट रहेगा और कितना आउटसाइडर्स इन्वेस्टमेंट रहेगा, उसका रेशियो, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है फाइनेंशियल डिसीजन में, क्लियर। और फाइनेंसिंग डिसीजन, देन थर्ड है हमारा डिविडेंड डिसीजन, क्लियर। डिविडेंड मतलब जो लोग जो शेयर होल्डर्स इन्वेस्ट करते हैं बिजनेस में, उन लोगों को हमको डिविडेंड के इन द फॉर्म ऑफ डिविडेंड उनको रिटर्न देना पड़ता है। सो डिविडेंड इज देयर प्रॉफिट, क्लियर। बिजनेस जितना एक्सपेंड करेगा, जितना प्रॉफिट कमाएगा, उसी हिसाब से हम लोग शेयर होल्डर्स को डिविडेंड देंगे, क्योंकि शेयर होल्डर्स लोग पहले इन्वेस्ट कर चुके हैं बिजनेस में। सो शेयर होल्डर्स कैन बी कॉल्ड एज द ओनर ऑफ द बिजनेस, राइट। तो यहाँ पे डिविडेंड डिसीजन मतलब क्या होता है, डिविडेंड मीन्स द डिसबर्समेंट ऑफ द प्रॉफिट बैक टू द इन्वेस्टर्स हु सप्लाइड कैपिटल टू द फार्म। सप्लाइड कैपिटल मतलब हु हैज इन्वेस्टेड मनी इन द फार्म, इन द फॉर्म ऑफ कैपिटल, क्लियर। सो वी नीड टू रिटर्न, वी नीड टू गिव देयर कैपिटल बैक, एंड दिस इज कॉल्ड एज डिसबर्समेंट ऑफ प्रॉफिट, क्लियर। प्रॉफिट को हम लोग उनके और मतलब उनको डिसबर्स कर देंगे, उनको उनके मतलब शेयर होल्डर्स के बीच हम प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, राइट। सो दिस इज कॉल्ड एज डिविडेंड डिसीजन। देन फंक्शनल एरियाज ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट, राइट। ये जस्ट हम लोग ब्रीफ कर दे रहे हैं अभी। फंक्शनल एरियाज मतलब ये पहले से ही हम लोग डिस्कस कर चुके हैं मोर और लेस। सो हमारा फर्स्ट है डिटरमाइनिंग फाइनेंशियल नीड्स। हमको पहले नीड देखना पड़ेगा कि हमको हाउ मच फाइनेंस वी नीड, सो दैट शुड बी डिटरमाइंड इन द अर्लियर स्टेज, ओके। देन नेक्स्ट है सिलेक्टिंग द सोर्स ऑफ फंड। सोर्स ऑफ फंड मतलब बहुत सारे सोर्सेस है जो कि हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं, जैसे कि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हुआ, बैंक्स हुआ, और पब्लिक डिपॉजिट्स हुआ। सो यहाँ से हम लोग वो सोर्स में से हमको सिलेक्ट करना पड़ेगा कौन कौन से सोर्स से हम लोग फंड रेज करेंगे। देन फाइनेंशियल एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन। फाइनेंशियल एनालिसिस मतलब बहुत सारे एनालिटिकल टूल्स हैं, टेक्निक्स हैं जो कि हमको फाइनेंस में यूज करना पड़ेगा, राइट। सो हमको कैपिटल बजटिंग कितना कैसे बनाना है, कितने मेथड्स, बहुत सारे मेथड्स हैं कैपिटल बजटिंग का, और CVP एनालिसिस जो नेक्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ है, क्लियर। सो बहुत सारे एनालिसिस एनालिटिकल टूल्स हैं जिसके बेसिस पर हम लोग इंटरप्रिट कर सकते हैं रिगार्डिंग फाइनेंस ऑफ ए कंपनी, ओके। देन कॉस्ट वॉल्यूम प्रॉफिट एनालिसिस, सो इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज CVP एनालिसिस, क्लियर। सो CVP मतलब तीन टर्म्स में से तीन टर्म है यहाँ पे, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, वॉल्यूम ऑफ सेल्स एंड द प्रॉफिट एलिमेंट। वो तीनों के ऊपर हम लोग एनालिसिस करेंगे, जैसे कि हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मतलब जितना प्रोडक्ट्स और जितना गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुआ है तो उसका कॉस्ट कितना है, और वॉल्यूम ऑफ सेल्स मतलब उसको मार्केट में बेच करके हम लोग कितना सेल्स रेवेन्यू हम लोग अर्न कर रहे हैं। देन द एलिमेंट ऑफ प्रॉफिट, सो एलिमेंट ऑफ प्रॉफिट क्या होता है, सेल्स माइनस कॉस्ट, कॉस्ट इक्वल्स टू प्रॉफिट। सो CVP एनालिसिस इज बेसिकली अबाउट एनालाइजिंग द कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, द वॉल्यूम ऑफ सेल्स एंड द एलिमेंट ऑफ प्रॉफिट। देन आप आ जाओ यहाँ पे वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट। वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट मतलब मैनेजिंग अवर वर्किंग कैपिटल। एज ऑल ऑफ अस नो, वर्किंग कैपिटल इज द डिफरेंस बिटवीन करंट एसेट्स एंड द करंट लाइबिलिटी। इसलिए करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी को इसलिए लिया गया है क्योंकि उसका डिफरेंस जो होगा वो होगा हमारा वर्किंग कैपिटल, और वो यूज होगा हमारा शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज। शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज मतलब जो कि जितने बिजनेस का रेवेन्यू एक्सपेंसेस है उसको मीट करने के लिए यूज होगा, और शॉर्ट टर्म मतलब करंट एसेट्स मतलब जो कि ऑलरेडी कैश और कैश इक्विवेलेंट फॉर्म में होगा। सो दिस इज ऑल अबाउट वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट। देन प्रॉफिट प्लानिंग एंड कंट्रोल,
क्लियर। तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का और एक फंक्शनल एरिया है प्रॉफिट के लिए प्लानिंग करना, क्योंकि फाइनेंस इज ऑल अबाउट फंड्स, सोर्सेस एंड एप्लीकेशंस ऑफ फंड। सो यहाँ पे हमको फंड कहाँ से आ रहा है और फंड कहाँ कहाँ पे सही तरीके से यूटिलाइज हो रहा है या नहीं, तो इसके लिए हम लोग प्रॉफिट मतलब ये कितना एडिक्वेट है और कितना ऑथेंटिक है टू हमको प्रॉफिट की ओर वो लेके जा रहा है या नहीं, और प्रॉफिट इसलिए फाइनेंशियल मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है प्रॉफिट प्लानिंग के ऊपर, क्योंकि इट इज डायरेक्टली रिलेटेड विथ फाइनेंस और इट इज डायरेक्टली रिलेटेड विथ रेजिंग एंड यूटिलाइजिंग ऑफ फंड्स। ओके, उसके बाद आप जाओ डिविडेंड पॉलिसी। डिविडेंड पॉलिसी के बारे में ये हो सकता है कि डिविडेंड मतलब जो डिसबर्समेंट ऑफ प्रॉफिट रहता है, जो कि हम लोग पहले जस्ट अभी डिस्कस किए, उसका एक पॉलिसी मतलब कितना डिविडेंड दिया जाएगा, किन किन को दिया जाएगा। क्लियर, तो उसका एक पॉलिसी है मतलब कितना साल में कितना बार कितनी बार दिया जाएगा। तो इसलिए जो होता है मतलब इन द मीन वाइल जो भी हम लोग डिविडेंड कब देते हैं, जब जब कंपनी प्रॉफिट कमाएगा। तो और एक होता है हमारा इंटरिम डिविडेंड, कोई कोई ऑर्गेनाइजेशन इन द मीन और द मिड टाइम और ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर भी मिड टाइम में वो लोग डिविडेंड डिक्लेयर कर देते हैं, उसको हम बोलते हैं इंटरिम डिविडेंड। सो दीज आर द पॉलिसीज, तो वो डिसाइड करते हैं द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ऑफ ए कंपनी कि डिविडेंड पॉलिसी हमारा क्या होने वाला है, इन व्हिच फॉर्म, व्हाट, व्हेन, हाउ वी आर गोइंग टू रिपे द शेयर होल्डर्स, राइट। Then functions of a financial manager. यहाँ पे आ जाओ, financial manager मतलब जो an individual who is going to take vital or important decisions regarding financial management and who is going to manage the finance. So the finance managers has various functions. Those are financial forecasting and planning, acquisition of funds, investment of funds, helping in various valuation decisions, maintaining proper liquidity. Liquidity मतलब क्या? The liquidity is the जो बोलते हैं हम लोग which can be liquidity position मतलब company ready होना चाहिए to pay all the debts and liabilities, clear. तो कितना ready है company, that is the liquidity position, clear. हम लोग कितना ready है, मतलब हमारे पास fund कितना है, clear. Fund अगर market में पड़ा रहेगा तो उसको हम लोग वापस इतनी जल्दी नहीं ला सकते, क्योंकि इधर हमको फिर बहुत सारा payments भी करना पड़ेगा, तो इसलिए हम लोग how much we are ready or to what extent we are ready to pay off our liabilities or obligations. So that is actually shows the liquidity position of a firm. So the financial managers also should take care about maintaining proper liquidity. Then management of cash receivables and inventories. Cash receivable matlab inflow and outflow of cash, and inventories matlab the stock of the firm. Inventories, how to manage inventories matlab teen cheez rehta hai yahan pe, procurement of inventories, storing of inventories and issue of inventories. To yahan pe procurement matlab kahan kahan se aayega, who are those suppliers from which inventories are to be purchased. Store matlab proper storing rehna chahiye, clear. Hum log kab order denge, these actually inventories will be detailed, you can study in the inventory chapter of cost accounting, clear. Aur issue bhi rehta hai hamara, to hum log स्टोर से जो प्रोडक्शन में इश्यू करेंगे, व्हाट आर द प्रोसीजर्स, व्हाट आर द टेक्निक्स, व्हाट शुड बी द मेथड, सो हम लोग लीफो में इश्यू कर रहे हैं या फीफो में इश्यू कर रहे हैं या हीफो में इश्यू कर रहे हैं, सो दीज आर द वेरियस मेथड्स ऑफ इश्यूइंग मटेरियल फ्रॉम द स्टोर्स टू द प्रोडक्शन सेंटर, राइट। उसके बाद रहता है परफॉर्मेंस इवोल्यूशन एंड फाइनेंशियल कंट्रोल। परफॉर्मेंस इवोल्यूशन मतलब हमको इवोल्यूएट करना पड़ेगा, हमको मतलब अलर्ट रहना पड़ेगा रिगार्डिंग अवर बिजनेस परफॉर्मेंस। तो बिजनेस परफॉर्मेंस को इवेल्युएट करेंगे मतलब हम बिजनेस परफॉर्मेंस को देखेंगे कि वेदर बिजनेस इज परफॉर्मिंग परफॉर्मेंस इवोल्यूशन मीन्स बिजनेस ठीक से परफॉर्म कर रहा है या नहीं, उसको चेक करना, क्लियर। और फाइनेंशियल कंट्रोल मतलब जैसे कि ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कंट्रोलिंग ऑफ फाइनेंस, क्लियर।
तो हम लोग कंट्रोलिंग ऑफ फाइनेंस कैसे कंट्रोल करेंगे रिगार्डिंग आवर, जैसे कि रहता है हमारा बजट प्रिपरेशन रहता है, रिगार्डिंग हमारा जो रहता है बहुत सारे टूल्स जो रहते हैं जो कि हमको कंपेयर करना पड़ेगा टू व्हाट वी कॉल्ड एज वेरियंस एनालिसिस, मतलब जो कि स्टैंडर्ड है, स्टैंडर्ड मतलब जो कि प्री प्लान है और जो एक्चुअल है उसका डिफरेंस, क्लियर। तो व्हाट एवर वी डिसाइड और व्हाट एवर वी प्लान्ड रिगार्डिंग द फाइनेंस एंड व्हाट आर मतलब फाइनेंस कहाँ पे यूज हो रहा है, तो उसका वेरियंस हम लोग डिसाइड करेंगे और उसी बेसिस पर हम लोग कंट्रोल करेंगे किसको, फाइनेंस को, राइट। उसके बाद आप आ जाओ नेक्स्ट यूनिट है हमारा टाइम वैल्यू ऑफ मनी, क्लियर। ये बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है और बहुत इंटरेस्टिंग यूनिट भी है। यहाँ पे आप देखो एक ग्राफ है यहाँ पे, राइट, ग्राफ सब लोग देख रहे हो यहाँ पे। एक्स एक्सिस रिप्रेजेंट टाइम, मतलब टाइम जैसे लैप्स होता जाएगा, और वाई एक्सिस रिप्रेजेंट्स मनी, राइट। और ये जो स्लोप है वो इंक्रीज हो रहा है टुवर्ड्स अपवर्ड स्लोपिंग, राइट, अपवर्ड स्लोपिंग टुवर्ड्स राइट, ये कर्व इंक्रीज हो रहा है। इसका मतलब क्या है, जो जैसे कि टाइम लैप्स होता जाएगा पैसा का वैल्यू भी बढ़ता जाएगा। मतलब अभी आप जो यहाँ पे जो लिखा हुआ है आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, द टाइम वैल्यू ऑफ मनी और TVM इज द कॉन्सेप्ट दैट मनी यू हैव नाउ इज वर्थ मोर देन आइडेंटिकल सम इन द फ्यूचर ड्यू टू इट्स पोटेंशियल अर्निंग कैपेसिटी, राइट। सो अभी जो हमारे पास सपोज 100 रुपया है, फ्यूचर में वो जो इंटरेस्ट कंपोनेंट है उसको ऐड हो जाएगा, जैसे कि हमारा दिस इज कॉल्ड द टाइम वैल्यू ऑफ मनी। जैसे कि टाइम पास होता जाएगा वो मनी भी जो अभी 100 रुपया है वो 1 साल बाद 110 रुपया हो जाएगा। जैसे कि हम लोग अगर 10% ग्रोथ अगर देखेंगे तो मतलब मनी में, तो ये 1 साल बाद का 110 रुपया अभी का 100 रुपया के साथ इक्वल है, राइट। इट इज कॉल्ड एज योर टाइम वैल्यू ऑफ मनी, राइट। यहाँ पे आप देखो दो टेक्निक्स हैं जो कि आप पहले भी अगर बिजनेस मैथमेटिक्स अगर पढ़े हो तो इसके बारे में आपको आइडिया होगा, टेक्निक्स ऑफ टाइम वैल्यू ऑफ मनी। तो दो टेक्निक्स है यहाँ पे, फर्स्ट है हमारा कंपाउंडिंग और फ्यूचर वैल्यू टेक्निक, राइट। कंपाउंडिंग और फ्यूचर वैल्यू टेक्निक मतलब अभी जो पैसा है फ्यूचर में वो प्राइस बढ़ने वाला है, राइट, ओके। और नेक्स्ट है हमारा डिस्काउंटिंग और प्रेजेंट वैल्यू, क्लियर। प्रेजेंट वैल्यू मतलब फ्यूचर का इतना रुपया अभी का कितना रुपया होगा, फ्यूचर का सपोज 5 साल बाद वाला 200 रुपया 10% इंटरेस्ट के हिसाब से अभी कितना है, मतलब आफ्टर फाइव ईयर्स द मतलब मनी कितना होगा, 200 रुपया है, और 10% इंटरेस्ट के हिसाब से आफ्टर 5 ईयर्स इट विल बिकम 200। देन व्हाट इज द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ दैट 200, वो 180 या 170 ऐसा कुछ शायद आ जाएगा, क्लियर। सो दिस इज कॉल्ड द टेक्निक्स ऑफ टाइम वैल्यू ऑफ मनी, और दोनों हम लोग विथ एग्जाम्पल हम लोग अभी समझेंगे, राइट। अभी आप देखो कंपाउंडिंग टेक्निक, कंपाउंडिंग टेक्निक मतलब अभी का पैसा फ्यूचर में वो बढ़ने वाला है। डायरेक्टली हम लोग फॉर्मूला से उसको समझेंगे। अभी आप देखो फॉर्मूला V1 इक्वल्स टू V0 1 प्लस I, राइट। वहां पे V1 क्या है, V1 है फ्यूचर वैल्यू एट पीरियड 1। पीरियड 1 मतलब जीरो पीरियड जो होता है, बेस पीरियड वो होता है अभी का पीरियड, और पीरियड 1 मतलब नेक्स्ट ईयर का पीरियड कितना है, V1 फ्यूचर पीरियड, अभी वो हम लोगों ने देखा नहीं, राइट। V0 मतलब वैल्यू ऑफ मनी एट टाइम 0, मतलब अभी का वैल्यू, राइट। यहाँ पे आप देखो अभी दैट इज ओरिजिनल सम ऑफ मनी, तो अभी का वैल्यू जितना है दैट इज विल बी कंसिडर एज V0, एंड द फ्यूचर वैल्यू विल बी फ्यूचर वैल्यू ऑफ मनी एट ए फ्यूचर पीरियड ऑफ टाइम विल बी डिनोटेड एज V1, राइट। आई जैसे कि सबको पता है आई होता है हमारा इंटरेस्ट रेट फैक्टर, राइट। अभी एक एग्जाम्पल आप देखो, ए पर्सन बींग ऑफर्ड ₹100 टूडे मे वेट फॉर ए ईयर इफ ही एंश्योर्ड ऑफ ₹110 एट द एंड ऑफ द ईयर 10% इंटरेस्ट, ओके। यहां पे देखो नेक्स्ट, कैश फ्लो ऑफ ₹100 एट प्रेजेंट और ₹110 आफ्टर 1 ईयर विल बी द सेम फॉर द पर्सन, मतलब 110 रुपया उसके 1 साल बाद वो ले जाएगा और 100 रुपया वो अभी ले जाएगा, दोनों उसके लिए सेम है क्योंकि 10% इंटरेस्ट फैक्टर रहता है ईयरली, राइट। तो इसको बोलते हैं कंपाउंडिंग
टेक्निक्स। तो यहाँ पे आप देखो फर्स्ट ईयर में, यहाँ पे आप देखो 10% इंटरेस्ट के हिसाब से कितना रहेगा यहाँ पे, जितना भी सपोज 100 रुपया हुआ, राइट, 100 रुपया इंटू 1.1 इसलिए आया क्योंकि आप देखो 1 पॉइंट i है यहाँ पे, तो 1 प्लस यहाँ पे 10/100, राइट, 10/100 मतलब 0.10, राइट, तो यहाँ पे 1.10 मतलब अभी आ जाएगा 1.1 के साथ हम लोग अगर v0 मतलब अभी का पैसा कितना है हमारा 100 रुपया, 1.1 के साथ अगर हम लोग 100 रुपया को मल्टीप्लाई कर देंगे देन वी विल गेट 110, जैसे कि नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है आप देख सकते हो v1 = ₹110। अभी अब आ जाओ v2 मतलब एट द एंड ऑफ सेकेंड ईयर क्या होगा, 121 हो जाएगा। आप बोलोगे ठीक है, पहले में 10 रुपया इंक्रीज हुआ, नेक्स्ट में 11 रुपया कैसे होगा, दिस इज द मैजिक ऑफ कंपाउंडिंग टेक्निक्स। यहाँ पे ये हो जाएगा कि जो v2 आप कैलकुलेट करोगे वहां पे बेस ईयर क्या हो जाएगा, लास्ट ईयर को आप कंसिडर करोगे जैसे कि v1, तो यहाँ पे फॉर्मूला हो जाएगा v2 = v1 × 1 + i। तो यहाँ पे v1 कितना है 110 मल्टीप्लाइड बाय 1.1, राइट, 110 मल्टीप्लाइड बाय 1.1 ये हो जाएगा v2 मतलब इसका आंसर आ जाएगा 121, क्लियर। उसके बाद अगेन थर्ड ईयर पे आप आ जाओ, थर्ड ईयर में क्या होगा, v2 हो जाएगा हमारा बेस, तो यहाँ पे हो जाएगा 121 मतलब 121 रुपया इंटू 1 + i मतलब 121 × 1.1 इट कम्स टू कितना 133.10। जैसे करके 10 साल बाद वो 100 रुपये का वैल्यू कंपाउंडिंग रेट में हो जाएगा 259.40 पैसे, राइट। तो इस तरीके से कंपाउंडिंग टेक्निक्स में हम लोग यूज कर सकते हैं हमारा टाइम वैल्यू ऑफ मनी, क्लियर। तो टाइम वैल्यू ऑफ मनी जो पैसा का वैल्यू इंक्रीज होता है ड्यू टू द लैप्स ऑफ टाइम, क्लियर। सो ये फर्स्ट टेक्निक है हमारा कंपाउंडिंग टेक्निक, मतलब एट ए फ्यूचर डेट हमारा प्राइस कितना होगा, क्लियर। अभी आप आ जाओ डिस्काउंटिंग और प्रेजेंट वैल्यू टेक्निक, राइट, ये और एक टेक्निक है जैसे कि हमारा डिस्काउंटिंग और प्रेजेंट वैल्यू, मतलब फ्यूचर का इतना रुपया अभी कितना होगा, इट इज द जस्ट ऑपोजिट ऑफ द कंपाउंडिंग टेक्निक, क्लियर। कंपाउंडिंग और डिस्काउंटिंग दोनों ऑपोजिट है, कंपाउंडिंग को हम लोग फ्यूचर वैल्यू टेक्निक भी बोल सकते हैं और डिस्काउंटिंग को हम लोग प्रेजेंट वैल्यू टेक्निक भी बोल सकते हैं, राइट। तो अभी आप आ जाओ एक एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है, वी कैन कैलकुलेट द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ₹1000 टू बी रिसीव्ड आफ्टर 1 ईयर एट 10% टाइम प्रिफरेंस एज गिवन बिलो, मतलब 1000 रुपया जो कि हम लोग फ्यूचर में रिसीव करने वाले हैं, व्हाट इज द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ दिस 1000 रुपीज, क्लियर। और इंटरेस्ट फैक्टर है यहाँ पे 10%, राइट। तो यहाँ पे फॉर्मूला जो वहां पे क्या होता है कि वहां पे 1 + i को हम लोग मल्टीप्लाई करते थे, यहाँ पे 1 + i को हम लोग डिवाइड कर देंगे, करेक्ट। तो यहाँ पे आप आ जाओ 1000 रुपया हम लोग फ्यूचर में रिसीव करने वाले हैं 1 साल बाद, क्लियर। तो अभी जो हम लोग बोलते हैं ना, ठीक है, कोई अगर किसी से लोन लिया है सपोज 1000 रुपया, बोल दिया कि हाँ ठीक है भाई तू 1000 रुपया 1 साल बाद ले लेना, मतलब 1 साल बाद वो अगर आपको 1000 रुपया देगा तो अभी आपको कितना दे रहा है, अभी आपको वो एक्चुअली 1000 रुपया नहीं दे रहा है, अभी उसको कम, अभी उसका वैल्यू मतलब अभी उसका 1000 रुपया से थोड़ा कम दे रहा है, क्योंकि फ्यूचर में वो आपको 1000 रुपया देगा, मतलब फ्यूचर में वो उसका वैल्यू 1000 रुपया होगा आफ्टर 1 ईयर, राइट। तो अभी उसका वैल्यू 1000 रुपया बिल्कुल नहीं है, क्लियर। तो अभी यहाँ पे आप देखो जैसे कि वी एन है फ्यूचर वैल्यू ऑफ एन पीरियड, मतलब जितना पीरियड जो पीरियड में वो देने वाला है, राइट, और वी जीरो मतलब जैसे कि बेस ईयर है हमारा। अभी आप आ जाओ 1000 रुपया, 1000 रुपया मतलब क्या होगा, 1000 रुपया यहाँ पे 1 + i, 1 + i मतलब i जैसे कि हमको पता है कि 10% इंटरेस्ट फैक्टर है, 1 + i मतलब वही 1.1 आ जाएगा, 1.1 आ जाएगा मतलब 1000 डिवाइडेड बाय 1.1 कितना आ जाएगा यहाँ पे 909 रुपया, राइट। 909 रुपया मतलब ये क्या है, अगर आपका दोस्त आपको 1000 रुपया 1 साल बाद देने वाला है तो अभी आपको कितना दे रहा है 909 रुपया, मतलब यू आर लूजिंग 92 रुपीज, राइट, सॉरी 91 रुपीज। तो फ्यूचर में अगर आपका किसी दोस्त बोले कि 1000 रुपया 1 साल बाद लेना, आप मना कर दीजिएगा क्योंकि दिस इज द
अकॉर्डिंग टू द टाइम वैल्यू ऑफ मनी वो 1,000 रुपया फ्यूचर में अगर देगा तो अभी वो आपको 1,000 रुपया एक्चुअली नहीं दे रहा है, अभी आपको दे रहा है वर्चुअली आपको दे रहा है कितना 909 रुपया, राइट। सो दिस इज द डिस्काउंटिंग और प्रेजेंट टेक्निक ऑफ टाइम वैल्यू ऑफ मनी, क्लियर। तो अभी आप लोग क्लियर हो गए हो कि व्हाट इज द फ्यूचर वैल्यू और व्हाट इज द कंपाउंडिंग टेक्निक ऑफ कंपाउंडिंग टेक्निक ऑफ कैलकुलेटिंग द टाइम वैल्यू ऑफ मनी एंड व्हाट इज द डिस्काउंटिंग टेक्निक ऑफ कैलकुलेटिंग और प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैलकुलेटिंग टाइम वैल्यू ऑफ मनी। उसके बाद आ जाओ एक इलुस्ट्रेशन, राइट। इलुस्ट्रेशन में क्या हुआ है, इलुस्ट्रेशन में आप देख सकते हो वहां पे क्वेश्चन है कैलकुलेट प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द फॉलोइंग कैश इनफ्लोस एज्यूमिंग ए डिस्काउंट रेट ऑफ 10%, राइट। यहाँ पे आप देखो 5 साल है, ईयर 1, ईयर 2, ईयर 3, ईयर 4 एंड ईयर 5। कैश फ्लो देख लो, फर्स्ट ईयर में कैश फ्लो कितना हुआ है 5,000 रुपीज, सेकेंड ईयर में कैश फ्लो कितना हुआ है 10,000 रुपीज, थर्ड ईयर में 10,000 रुपीज, फोर्थ ईयर में 3,000 रुपीज एंड फिफ्थ ईयर में 2,000 रुपीज, राइट। यहाँ पे आप देखो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर ये 10% है, 10% मतलब कितना, फर्स्ट ईयर में 0.909, राइट, जो कि लास्ट इलस्ट्रेशन में हम लोग देखे कितना 1,000 रुपया। अब अगर आप क्या करोगे डिस्काउंट रेट में कितना हो जाएगा, अभी का फ्यूचर का 1,000 रुपया अभी का कितना हो जाएगा 909 रुपया होगा। एग्जैक्टली फर्स्ट ईयर में कितना है 909, अगेन नेक्स्ट ईयर मतलब 2 साल बाद अगर देखेगा तो अभी का वैल्यू कितना होगा 0.826, क्लियर। उसके बाद होगा 0.751, उसके बाद होगा 0.683। सो दीज आर द प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, मतलब फ्यूचर डेट में कोई भी सम प्रेजेंट वैल्यू में उसका प्रेजेंट डे में उसका वैल्यू कितना है, सो दिस इज नोन एज योर प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर। सो हम अगर कैश फ्लो को प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एग्जैक्टली उसका वैल्यू मिल जाएगा। इसका मतलब 1 साल बाद कितना, 1 साल बाद 5,000 रुपया हमको कोई अगर देगा तो अभी का वैल्यू कितना 4,545 रुपीज वो देने वाला है। तो इसी तरीके से सारे कैश फ्लोज को हम लोग प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे, राइट। तो ये 5 साल का जो 30,000 का कैश फ्लो है वो 5 साल बाद, क्लियर, आफ्टर 5 ईयर्स, मतलब फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर, फिफ्थ ईयर, तो उसका प्रेजेंट वैल्यू कितना निकल रहा है 23,606, राइट। सो दिस इज कॉल्ड योर डिस्काउंटिंग रेट, मतलब डिस्काउंटिंग और योर जो बोलते हैं टाइम वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए, टाइम वैल्यू ऑफ मनी कैलकुलेट करने के लिए डिस्काउंटिंग टेक्निक, राइट, क्योंकि और प्रेजेंट वैल्यू टेक्निक। अभी आप आ जाओ रिस्क एंड रिटर्न, क्लियर। तो रिस्क एंड रिटर्न मतलब रिस्क हमारा होता है क्या, रिस्क इज लूजिंग समथिंग और सफरिंग फ्रॉम लॉस ड्यू टू फ्यूचर अनसर्टेनिटी, राइट। तो रिस्क और अनसर्टेनिटी थोड़ा अलग है यहाँ पे, तो देयर आर वेरियस कॉजेस ऑफ रिस्क ऑल्सो, मतलब जैसे कि रॉन्ग मेथड ऑफ इन्वेस्टमेंट, गलत जगह हम लोग इन्वेस्ट कर देंगे रिस्क है, रॉन्ग टाइमिंग ऑफ इन्वेस्टमेंट, सही टाइमिंग पे हम लोग इन्वेस्ट नहीं करेंगे, गलत टाइमिंग पे हम लोग अगर ज्यादा इन्वेस्ट कर देंगे तो उनको वहां से हमको रिटर्न कम आएगा। सो रॉन्ग टाइमिंग भी बहुत जरूरी है रिगार्डिंग इन्वेस्टमेंट ऑफ फंड्स और इन्वेस्टमेंट ऑफ फाइनेंस। सो रॉन्ग क्वांटिटी ऑफ इन्वेस्टमेंट ये भी है, और उसके बाद है इंटरेस्ट रेट रिस्क, मतलब इंटरेस्ट अगर फ्लक्चुएट हो रहा है तो वो बहुत ज्यादा रिस्क फैक्टर रहता है। इंटरेस्ट रेट अगर कम गया तो वो जो इन्वेस्टमेंट आप किए होंगे आपको एज डिजायर्ड और एज रिक्वायर्ड रिटर्न नहीं मिलेगा, क्लियर। आप अगर इन्वेस्ट किए हो 10% रिटर्न के हिसाब से और रेट ऑफ इंटरेस्ट 8% हो गया तो आप जो क्रेडिट किए हो और आप जो एक्सपेक्ट करते हो रिगार्डिंग द रिटर्न वो आपको नहीं मिलने वाला, क्योंकि दिस इज ऑल बिकॉज ऑफ फ्लक्चुएशन ऑफ इंटरेस्ट रेट, क्लियर। नेचर ऑफ इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट, तो आपको कहाँ कहाँ पे इन्वेस्ट करना है, अगर वो रॉन्ग हो जाएगा उसका नेचर, मतलब बहुत सारे इन्वेस्टमेंट जो जो इंस्ट्रूमेंट पे आप लोग इन्वेस्ट करने वाले हैं सबका नेचर अलग अलग है, क्लियर। सबका ROI का पॉलिसी अलग अलग है, सो आपको सही तरीके से चुनना पड़ेगा कि कहाँ पे हमको इन्वेस्ट करना है फॉर आवर, मतलब फॉर हमको क्या, मतलब लेस लीस्ट अमाउंट ऑफ रिस्क हम लोग वहाँ पे हमको लगेगा, क्योंकि ज़्यादा रिस्क नहीं रहेगा और रिटर्न भी हमको थोड़ा हाई मिलेगा, राइट। सो उसके बाद नेचर ऑफ इन्वेस्टमेंट, सॉरी ये हो गया नेचर ऑफ इंडस्ट्री इन विच द कंपनी इज ऑपरेटिंग, मैच्योरिटी पीरियड और लेंथ ऑफ द इन्वेस्टमेंट,
क्लियर, मैच्योरिटी पीरियड मतलब कब मैच्योर हो रहा है, मैच्योरिटी पीरियड कितना कितना डे के लिए हम लोग इन्वेस्ट किए हैं, क्लियर, कोई 5 साल के लिए करेगा, कोई 7 साल के लिए करेगा, कोई 3 साल के लिए करेगा, सो आफ्टर दैट मैच्योरिटी पीरियड वी विल बी गेटिंग बैक आवर मनी, क्लियर। तो वो लेंथ भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है टू मतलब रिस्क कैलकुलेट करने के लिए, कितना रिस्क फैक्टर वहाँ पे इन्वॉल्व है। सो वहाँ पे अगेन फिर नेचुरल कैलामिटीज हो गया, मतलब अभी जैसे कि हमारा COVID-19 का अभी चल रहा है वहाँ पे, तो पूरा ये क्या है, वो हमारे कंट्रोल में नहीं है, क्लियर। मतलब ड्रॉट हो गया, मतलब बाढ़ आ गया, और तो ये हमारा कंट्रोल में नहीं है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, क्लियर। तो रिस्क कैलकुलेट करने के लिए, क्योंकि ये सब जब नेचुरल कैलेमिटी आ जाता है तो रिस्क हमारा बियॉन्ड आवर कंट्रोल होता है, तो ये बहुत मतलब अफेक्ट करता है एनी टाइप ऑफ बिजनेस को, और पहले बिजनेस के फाइनेंस सेक्टर को ये मतलब डैमेज करेगा, राइट। सो नेचुरल कैलेमिटीज इज मतलब बहुत हाई रिस्क मतलब डेंसिटी वाला एक इवेंट है जो कि बियॉन्ड आवर कंट्रोल भी है, राइट। उसके बाद टाइप्स ऑफ रिस्क, टाइप्स ऑफ रिस्क मतलब ये जस्ट हम लोग ब्रॉडली डिस्कस करेंगे। दो तरीके का रिस्क होता है, एक होता है हमारा सिस्टमैटिक रिस्क और एक होता है अनसिस्टमैटिक रिस्क, राइट। तो सिस्टमैटिक रिस्क इज मार्केट रेट रिस्क जो होता है, और इंटरेस्ट रेट रिस्क जो होता है उसको हम लोग सिस्टमैटिक रिस्क बोलते हैं, और अनसिस्टमैटिक रिस्क बोलते हैं हम लोग बिजनेस रिस्क एंड फाइनेंशियल रिस्क, राइट। सो मार्केट रिस्क क्या है, मार्केट रिस्क is the possibility of an investor experiencing loss due to various factors that affect the overall performance of financial market, right? So financial market ka performance ke upar wo risk डिपेंड करता है, क्योंकि जो जैसे कि फाइनेंशियल मार्केट मतलब वो जो हमारा बोलते हैं जो स्टॉक मार्केट को वोलाटाइल इसलिए बोला जाता है कि आप बोल नहीं सकते कि किस चीज का किस स्टॉक का प्राइस कब इंक्रीज हो जाएगा कब डिक्रीज हो जाएगा। तो जो भी हम लोग इन्वेस्ट करेंगे वहां पे क्या होता है कि हाई मार्केट रिस्क रहता है, तो वो फाइनेंशियल मार्केट परफॉर्म कैसे कर रहा है, राइट। फाइनेंशियल मार्केट परफॉर्म कैसे कर रहा है उसके बेसिस पर हम लोग जो होता है वो दैट इज कॉल्ड अवर मार्केट रिस्क, क्योंकि वो मार्केट के ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो दिस इज कॉल्ड जो बिहेवियरल एस्पेक्ट कि एक पर्टिकुलर मार्केट मतलब परफॉर्म कैसे कर रहा है, क्लियर। जहां पे वो मार्केट परफॉर्म कैसे कर रहा है, जहां पे वो बिजनेस एग्जिस्ट कर रहा है, और जहां पे जो मार्केट पे वो बिजनेस सर्वाइव कर रहा है, क्लियर। इट्स बेसिकली डिपेंड्स ऑन द परफॉर्मेंस ऑफ ए फाइनेंशियल मार्केट, क्लियर। अभी आप आ जाओ मूवमेंट ऑफ मार्केट प्राइस जैसे हुआ, क्लियर। तो मार्केट प्राइस बढ़ गया कम गया, इसीलिए भी मार्केट रिस्क अराइज हो सकता है। नेक्स्ट इज आवर बिजनेस रिस्क, क्लियर। सॉरी, नेक्स्ट इज आवर इंटरेस्ट रेट रिस्क। इंटरेस्ट रेट रिस्क मतलब क्या है, जो फ्लक्चुएशन, इफ द इंटरेस्ट रेट राइज देन द वैल्यू ऑफ बॉन्ड्स और अदर फिक्स्ड इनकम इन्वेस्टमेंट विल डिक्लाइन। The change of bonds price given in the change of interest rates is known as क्या होता है कि जो हमारा investment रहता है वहां पे जो interest rate रहता है, तो interest rate जो fluctuate हुआ, rise हुआ और घट गया जो, तो हम लोग invest जो करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, interest rate अगर बढ़ जाएगा, clear, तो हमको अगर return चाहिए तो हम लोग ज्यादा invest करेंगे, और हमको interest rate अगर घट गया, राइट, तो कोई भी नहीं चाहेगा कि वहां पे इन्वेस्ट करने के, क्योंकि जो रिटर्न आएगा वो लेस रिटर्न दे विल बी गेटिंग, ओके। देन आप आ जाओ बिजनेस रिस्क। बिजनेस रिस्क मतलब यहाँ पे बिजनेस रन करने के लिए जो भी रिस्क एक्सपीरियंस करते हैं बिजनेस ओनर्स, क्लियर। और बिजनेस रिस्क इज इन्फ्लुएंस्ड बाय न्यूमरियस फैक्टर्स, राइट। बिजनेस रिस्क कहाँ पर होता है, बहुत सारे फैक्टर्स रहते हैं यहाँ पे, जहाँ पे होता है हमारा कंपटीशन का जो सिनेरियो होता है, जो होता है हमारा इनपुट कॉस्ट रहता है, और पर यूनिट प्राइस हम लोग कितने में हमको बेचना चाहिए और कितने में हम लोग बेच रहे हैं, सेल्स वॉल्यूम, क्लियर। सेल्स वॉल्यूम तो यहाँ पे होगा क्या, कितना हम लोग इनपुट कॉस्ट मतलब कितना हम लोग कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है टिल द फाइनल प्रोडक्ट स्टेज वी अराइव, व्हाट इज आवर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, कितना कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हमको लगे। सपोज एक चीज हम लोग बना रहे हैं तो उसका रॉ मटेरियल से लेकर के उसका वर्क इन प्रोग्रेस से लेकर के अप टू फाइनल प्रोडक्ट तक जितना चीज और जितना कॉस्ट वहां पे इन्वॉल्व है दैट इज नोन एज योर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। और सेल्स वॉल्यूम मतलब जितना प्राइस में दैट अमाउंट ऑफ
गुड्स एंड सर्विसेज जो प्रोड्यूस कर रहे हैं हम लोग, जिसका कॉस्ट हम लोग पहले एसर्टेन किए, दैट इज योर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। तो जितने में वो मार्केट में जाएगा और जितना अमाउंट में वो सेल हो जाएगा मार्केट में, दैट इज कॉल्ड योर सेल प्राइस। सो यहाँ पे क्या होगा, कॉस्ट और सेल, क्लियर? तो इट डिपेंड्स ऑन द इकोनॉमिक क्लाइमेट। इकोनॉमिक क्लाइमेट मतलब जो गवर्नमेंट का रेगुलेशंस हुआ वो चेंज हो जाएगा। गवर्नमेंट का रेगुलेशन चेंज हो गया मतलब जो कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट जो भी बोलते हुआ पे, अगर अभी किसी देश से हमको इंपोर्ट और एक्सपोर्ट रेस्ट्रिक्ट कर दिया गया, तो दीज आर द वेरियस फैक्टर्स। सो इकोनॉमिक एनवायरमेंट जो बोलते हैं कि इकोनॉमिक क्लाइमेट कंडीशंस बोल सकते हैं ऑफ ए कंट्री। सो यहाँ पे बहुत चीज मतलब बहुत बिजनेस रिस्क जो होता है वो इन्फ्लुएंस हो जाता है, क्लियर? तो वहाँ पे ग्रेटर रिस्क रहता है वहाँ पे। तो अभी आप आ जाओ, लास्ट है हमारा, सॉरी, फाइनेंशियल रिस्क। फाइनेंशियल रिस्क मतलब यहाँ पे जो फाइनेंशियल रिस्क है वो है हमारा जो पोटेंशियल इन्वेस्टर हैं, राइट? और जो पोटेंशियल इन्वेस्टर हैं उनको अगर लगेगा कि दे शुड नॉट इन्वेस्ट इन दिस कंपनी बिकॉज द रिटर्न, द प्रोबेबिलिटी ऑफ रिटर्न इज वेरी लेस, क्लियर? सो यहाँ पे क्या होगा, द मोर डेप्थ ए कंपनी हैज द हायर द पोटेंशियल रिस्क, क्लियर? कोई भी इन्वेस्ट नहीं करेगा। और बिजनेस जहां जहां पे भी लोन लाया है वो अगर ज्यादा हो जाएगा, क्लियर, डेब्ट का पोजीशन अगर ज्यादा हो जाएगा, देन द बिजनेस इज मोर इनटू, मतलब बिजनेस विल फेस फाइनेंशियल रिस्क, क्योंकि उसको बिजनेस को फिर वो लोन सब पे करना पड़ेगा, राइट? सो दीज आर द टाइप्स ऑफ रिस्क। उसके बाद रिस्क एंड रिटर्न। रिस्क एंड रिटर्न मतलब जो टोटल रिटर्न हम लोग बोलते हैं, टोटल रिटर्न क्या है, इनकम रिसीव्ड, जितना हम इनकम रिसीव कर रहे हैं, प्लस प्राइस चेंज। प्राइस चेंज मतलब यहाँ पे मैंने प्लस दे दिया है, ये एक्चुअली प्लस माइनस होगा, क्लियर? प्राइस में भी प्राइस में इंक्रीज और प्राइस में डिक्रीज ऑल्सो, दैट वो उनको मिला करके अगर हम लोग डिवाइड कर देंगे परचेज प्राइस ऑफ एसेट्स, हमको टोटल रिटर्न मिल जाएगा, राइट? अभी आप आ जाओ, वन ऑफ द मेजर ऑब्जेक्टिव ऑफ एनी इन्वेस्टमेंट इज टू अर्न एंड मैक्सिमाइज द रिटर्न, क्लियर? जो कि ROI एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल्स है और बहुत इंपॉर्टेंट टेक्निक है, जो कि हम जहां पे इन्वेस्ट कर रहे हैं वहां पे रिटर्न कितना मिल रहा है, क्लियर? तो अभी आप आ जाओ, जैसे कि ROI में भी बिकॉज ऑफ इनकम, कैपिटल एप्रिसिएशन एंड पॉजिटिव हेज अगेंस्ट इन्फ्लेशन, क्लियर? हेज फंड जैसे होता है, इट्स लाइक ए म्यूचुअल फंड जहाँ पे रिस्क ऑफ रिटर्न बहुत कम रहता है, क्लियर? कि हेज फंड क्योंकि अभी यूज नहीं, मतलब अभी इंडिया में ज्यादा नहीं आ रहा है, इसलिए हम लोग म्यूचुअल फंड में ही इन्वेस्ट ज्यादा करते हैं यहाँ पे। तो अभी आप आ जाओ, जैसे कि इन्वेस्टमेंट जो होता है, इंटरेस्ट ऑन बॉन्ड्स, डिवेंचर्स, डिविडेंड ऑन इक्विटी और प्रिफरेंस शेयर, राइट? प्राइस चेंज इन इन्वेस्टमेंट मे लीड टू कैपिटल गेन और कैपिटल लॉस। जो भी हम इन्वेस्ट कर रहे हैं उसका एनी फ्लक्चुएशन इन प्राइस, क्यों, क्लियर? तो अगर कम रिटर्न मिलेगा तो हमारा जो लॉस हो जाएगा उसको हम कैपिटल लॉस करेंगे, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, क्लियर? इसलिए उसको कैपिटल नेचर कहा जाता है। जैसे कि बिजनेस में कैपिटल नेचर ऑफ आइटम्स होता है और रेवेन्यू नेचर ऑफ आइटम्स रहता है। रेवेन्यू मींस शॉर्ट टर्म, कैपिटल मींस लॉन्ग टर्म। सो ह्यूज इन्वेस्टमेंट जो भी होता है, जो हम लोग इन्वेस्ट करते हैं, मतलब बड़े अमाउंट का इन्वेस्ट करते हैं रिगार्डिंग परचेज ऑफ एसेट्स और एनी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट इन एनी बिजनेस, और वहां पे अगर ड्यू टू फ्लक्चुएशन ऑफ प्राइस हमारा वो इन्वेस्टमेंट का प्राइस, वो इन्वेस्टमेंट का वैल्यू घट जाता है, उसको हम लोग कैपिटल लॉस बोलेंगे। अगर वो इन्वेस्ट और अगर वो इन्वेस्टमेंट हमको विथ प्रॉफिट मिलेगा, देन दैट विल बी कॉल्ड योर कैपिटल गेन, राइट? अभी आप आ जाओ, मेजरमेंट ऑफ रिस्क, क्लियर? जो रिस्क एंड रिटर्न है उसको हम लोग मेजर कैसे करेंगे, चार टेक्निक्स है वहां पे। फर्स्ट होता है हमारा सेंसिटिविटी एनालिसिस, और उसको हम लोग बोलते हैं कि रेंज एनालिसिस भी बोलते हैं। सेकंड है हमारा प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, और थर्ड है हमारा स्टैंडर्ड डिविएशन, एंड फोर्थ है हमारा कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस, क्लियर? जो भी लर्नर अभी स्टैटिस्टिक्स का कुछ बेसिक्स आइडिया है वो लोग उसको मतलब कोई दिक्कत नहीं होगा समझने में, क्योंकि दिस इज रिगार्डिंग टू द स्टैटिस्टिकल मेजरमेंट, क्लियर? वो रिस्क को कैसे मेजर करते हैं वो स्टैटिस्टिकल टूल्स के ऊपर ये है
और फर्स्ट है हमारा सेंसिटिविटी एनालिसिस। क्लियर? सेंसिटिविटी एनालिसिस मतलब यहाँ पे आप आ जाओ, जो इट इज अदरवाइज कॉल्ड एज रेंज एनालिसिस। क्लियर? यहाँ पे सेंसिटिविटी एनालिसिस मतलब यहाँ पे दो एक्सट्रीम पॉइंट है। क्लियर? दो एक्सट्रीम पॉइंट है मतलब वहां पे दो चीज में से हम रिस्क मेजर कर सकते हैं। फर्स्ट है हमारा इट इज द डिफरेंस बिटवीन हाईएस्ट पॉसिबल रेट एंड द लोएस्ट पॉसिबल रेट। क्लियर? हम और आसान भाषा में मतलब हम लोग अगर समझेंगे, जहां पे भी हम लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं वहां पे जो भी रिटर्न आपको मिलेगा, तो हम लोग जितना पहले प्रेडिक्ट करेंगे कि मैक्सिमम हमको इतना रिटर्न मिल सकता है और मिनिमम इतना रिटर्न मिल सकता है। क्लियर? तो द डिफरेंस बिटवीन दीज टू इज कॉल्ड योर मेजरमेंट ऑफ रिस्क। हमको वो रिस्क फैक्टर मेजर करना है। तो कैसे मेजर करेंगे? जितना हम लोग सोचेंगे कि हाँ मैक्सिमम इतना भाई हमको रिटर्न मिलेगा ही मिलेगा। क्लियर? तो वो है हमारा मिनिमम, और मैक्सिमम मतलब हाँ इतना मैक्सिमम हमको रिटर्न मिल सकता है। क्लियर? सो द डिफरेंस बिटवीन दीज टू। ओके, तो यहाँ पे जो हम लोग बोलते हैं कि दीज रिटर्न्स मे बी रिगार्डेड एज ऑप्टिमिस्टिक, मोर लाइकली और पेसिमिस्टिक। मतलब ऑप्टिमिस्टिक मतलब ज्यादा रिटर्न मिलेगा, मोर लाइकली मतलब मॉडरेट और एवरेज रिटर्न वी विल बी गेटिंग, एंड पेसिमिस्टिक मतलब मिनिमम इतना रिटर्न तो मिल ही जाएगा हमको। क्लियर? तो इसी इज द मतलब ये एनालिसिस करने के बाद हम लोग जो गैप है उसको बोलेंगे हमारा रिस्क फैक्टर ऑफ ए पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट। राइट? सेकेंड है हमारा प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन। क्लियर? जो कोई भी प्रोबेबिलिटी के बारे में जानते हैं, मैं जस्ट बोल दे रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि प्रोबेबिलिटी है हमारा जो पॉसिबिलिटी। क्लियर? पॉसिबिलिटी ऑफ हैपनिंग और नॉन हैपनिंग ऑफ ए पर्टिकुलर इवेंट, क्योंकि ये इवेंट फ्यूचर में घटेगा या नहीं। सो व्हाट आर द चांसेस, व्हाट आर द पॉसिबिलिटीज। क्लियर? तो व्हाट आर द चांसेस मतलब ये जो एट्रीब्यूट्स है उसको हमको क्वांटिफाई करना पड़ेगा मैथमेटिकली और स्टेटिस्टिकली। जैसे कि आज हम लोग बोल रहे हैं कि जैसे आज 50% चांसेस है बारिश होने की, तो 50-50 है, तो यहाँ पे प्रोबेबिलिटी कितना होगा? 0.5 और 50%। क्लियर? सो यहाँ पे जो हमारा इन्वेस्टमेंट होता है वो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन के बेसिस पर भी एनालिसिस होता है। मतलब व्हाट आर द पॉसिबिलिटी ऑफ गेटिंग ए गुड रिटर्न फ्रॉम ए पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट। क्योंकि रेंज एनालिसिस के मुकाबले प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन जो टेक्निक है वो ज्यादा यूज होता है, क्योंकि रेंज में हमको दो एक्सट्रीम वैल्यू का गैप ही हमको मिलेगा, क्योंकि वो एक ब्रॉडर एरिया है जहां पे एक पर्टिकुलर रिस्क को हम लोग मतलब ज्यादा एक्यूरेटली उसको मेजर नहीं कर सकते। क्योंकि प्रोबेबिलिटी में पॉसिबिलिटी हम लोग देखते हैं जो कि ज्यादा ऑथेंटिक है इन कंपैरिजन टू आवर सेंसिटिविटी एनालिसिस और रेंज एनालिसिस। क्लियर? तो रेंज एनालिसिस में क्या होगा? इट इज द डिफरेंस बिटवीन द लोअर लिमिट एंड द अपर लिमिट। क्लियर? लोअर लिमिट मतलब जो हाईएस्ट पॉसिबल रेट है और जो लोएस्ट पॉसिबल रेट है। प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन मतलब जो होता है हमारा, जितना हम लोग जो क्या रिप्रेजेंट्स द चांस ऑफ ऑकरेंस, मतलब कितना उसका पॉसिबिलिटी है। राइट? सो एक्सपेक्टेड रिटर्न्स एंड नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स। राइट? तो जितने भी नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स हैं उसी के बेसिस पर द टोटल नंबर ऑफ आउटकम उसका प्रोपोर्शन कितना है, दैट इज आवर चांसेस ऑफ गेटिंग ए गुड रिटर्न इन आवर फ्रॉम आवर इन्वेस्टमेंट। राइट? देन थर्ड है हमारा स्टैंडर्ड डिविएशन मेथड। स्टैंडर्ड डिविएशन को जैसे कि हम लोग बोलते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट मेजर्स ऑफ डिस्पर्सन है, जो कि डेविएशन और जो कि डिस्टेंस को मेजर करता है। राइट? और ये बहुत रिसर्च में भी यूज होता है, जैसे कि रिसर्च एनालिसिस टूल में स्टैंडर्ड डिविएशन इज मतलब मोस्टली यूज्ड मेथड। क्लियर? सो इन फाइनेंशियल मैनेजमेंट ऑल्सो व्हाइल वैल्यूइंग द रिस्क ऑफ एन एसेट और द रिस्क ऑफ एन इन्वेस्टमेंट, दिस मैथड ऑल्सो वेरी कॉमनली एंड मोस्टली यूज मैथड। राइट? यहाँ पे क्या होता है कि जैसे स्टैंडर्ड डेविएशन में स्टैटिस्टिक्स में आप क्या करते हो, डेविएशन का स्क्वायर निकाल देते हो। क्यों निकालते हो? राइट? क्यों निकालते हो डेविएशन का स्क्वायर? इसलिए निकालते हो टू ओमिट द पॉजिटिव एंड नेगेटिव साइंस, जो कि प्लस साइंस और माइनस साइंस होता है, उसको ओमिट करने के लिए, उसको जस्ट टू अवॉइड। क्लियर? और अवॉइड करने के लिए उसका स्क्वायर निकाल देते हो। राइट? इसीलिए वो मतलब जो स्क्वायर निकाल देते हो वो क्यों, वो क्या होता है कि वो डिस्टेंस को मेजर कर लेता है। राइट? तो डिस्टेंस पॉजिटिव तरफ हो या नेगेटिव तरफ हो, हमको उससे कोई लेना देना नहीं है। डिस्टेंस मीन्स डिस्टेंस। इसीलिए वेदर
उसका नेगेटिव वैल्यू आ जाएगा, इसीलिए हम उसको स्क्वायर कर देते हैं। और एक चीज रहता है स्टैंडर्ड डिविएशन में, वो मीन से उसको डिडक्ट किया जाता है। मीन मतलब जो कि टोटल ऑफ ऑल द वेरिएबल्स डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ वेरिएबल्स, राइट, उसको हम लोग मीन बोलते हैं। मीन से क्यों उसको डिडक्ट किया जाता है, इसीलिए कि डेविएशन हमेशा मिनिमम रहेगा, राइट। बहुत बहुत जगह पे आप लोगों को पूछा जाएगा कि स्टैंडर्ड डिविएशन में मीन से उसको क्यों स्क्वायर ऑफ डिविएशन को मीन से क्यों माइनस किया जाता है, सॉरी राइट सॉरी मीन को स्क्वायर ऑफ डिविएशन से क्यों माइनस किया जाता है, आप लोगों को वहां पे बोलना पड़ेगा कि टू मिनिमाइज द डिफरेंस, क्योंकि आंसर जो आएगा वो मिनिमम आएगा, राइट। तो यहाँ पे आ जाएगा कि जो स्टैंडर्ड डिविएशन का आंसर निकलेगा वो अगर ज्यादा निकलेगा, द ग्रेटर विल बी द रिजल्ट ऑफ स्टैंडर्ड डिविएशन, ग्रेटर द रिस्क ऑफ इन्वेस्टिंग मनी इन ए पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट, राइट। अगर स्टैंडर्ड डिविएशन का वैल्यू जितना कम आएगा वो लेस रिस्क रिप्रेजेंट करेगा इन ऑर्डर टू इन्वेस्ट इन ए पर्टिकुलर एसेट्स और इन्वेस्ट इन ए पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट, राइट। सो दस द इन्वेस्टर ऑलवेज प्रीफर हाई रेट ऑफ रिटर्न, क्योंकि हम लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं, हमको भाई ज्यादा रिटर्न चाहिए, क्योंकि अगर स्टैंडर्ड डिविएशन के मेथड पर हम लोग अगर रिस्क को मेजर करेंगे तो स्टैंडर्ड डिविएशन जितना कम रहेगा उतना हम लोग मतलब उतना पॉसिबिलिटी है कि वी विल बी गेटिंग ए हायर रेट ऑफ रिटर्न विथ लो स्टैंडर्ड डिविएशन, राइट। और लास्ट है हमारा कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस, राइट। कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस क्या होता है, डायरेक्टली वहां पे जो रिलेटिव मेजर्स रहता है, स्टैंडर्ड डिविएशन मींस इट इज द स्टैंडर्ड मेजर, कोएफिशिएंट वेरिएंस मतलब इट इज द रिलेटिव मेजर्स ऑफ डिस्पर्सन इन व्हिच रिस्क पर यूनिट इज एक्सपेक्टेड, ओके। तो रिस्क पर यूनिट जो एक्सपेक्टेड है, एक्सपेक्टेड रिटर्न्स व्हिच इज मेजर्ड इन व्हिच इज ए रिलेटिव मेजर of standard deviation, that is called your coefficient of variation. तो यहाँ पे calculation क्या होगा, coefficient of variation मतलब CV, CV equals to standard deviation. Standard deviation जितना निकला divided by mean, right? Standard deviation divided by mean. तो जितना निकलेगा that will be your coefficient of variance. Coefficient of variance मतलब again जितना कम निकलेगा उतना अच्छा है investment के लिए, right? जितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर ऑफ मेजरमेंट ऑफ रिस्क, ओके। सो अभी जितना हम लोग पढ़े ऑल द डाउट्स आर मतलब मोस्टली वेलकम। और एक चीज है कि इसका जो मेजरमेंट ऑफ रिस्क है वो इसके रिलेटेड प्रॉब्लम ड्यू टू शॉर्टेज ऑफ टाइम आज हम लोग नहीं कर पा रहे हैं, तो इसके रिलेटिंग जितने भी प्रॉब्लम्स हैं वो लोग हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। और एक यूनिट हमारा स्कीप हो गया है जो कि है हमारा हम लोग हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। सो इफ यू हैव एनी डाउट्स देन यू कैन प्लीज आस्क, इफ यू हैव एनी डाउट्स, ओके। देयर इज वन डाउट, द मार्केट प्राइस ऑफ ए आरएस 1000 पर वैल्यू बॉन्ड कूपन रेट ऑफ 900 एंड मैच्योरिटी आफ्टर 8 इयर्स इज 800, व्हाट रेट ऑफ रिटर्न वुड बी इन्वेस्टर अर्न इफ ही बाय this bond and holds to its maturity under use interpolation method, right? This is actually coming under your valuation of securities and bond in the next unit, okay? So this will be discussing, I will be discuss and I will be explaining all the valuation methods of securities and bond in the next class. And also I will do this problem, actually this problem is asked by Ankita Mishra, right? So we will solve this problem also, and we will be discussing the last unit and also the measurement of risk, all the four formulas and with suitable illustration also, right? Any other doubts regarding today's class? I think nobody is asking.
भाई चलो माउंट अब वहां जा जा इज देयर एनी डाउट वन डाउट विच शुड बी क्लैरिफाइड बाय मिस्टर केसी महाराणा एट द लेटर स्टेज बिकॉज इट हैज टू बी सॉल्वड इंस्टेंटली इट कैन नॉट बी आंसर दैट इज व्हाई प्रोबेबली हिट टुक टाइम आई थिंक महाराणा सर देयर इज नो क्वेश्चन इन द चैट बॉक्स राइट नाउ Yes, sir. If any of the learner would like to put forth any question over the mic also, he is allowed or she is allowed to do so. Otherwise, we would be concluding the class with the expectations that all of you will be joining the online classes, which is scheduled to be held. One is tomorrow and another one is Sunday. Another thing, if the learners would like to have any further classes on any topic, they have to put it in the mail so that university would arrange those classes at a later stage or afterwards. I am clear to all of you. So thank you very much, learners, for attending today's online class, which has been taken by K.C. Maharana, and he has tried to explain things in a beautiful manner. And I hope you have been immensely benefited by these online classes, a noble venture by Odisha State Open University. And we take care of your learning. And we have already given you the self-learning materials, which you should go through them. Also, try to solve as many questions as possible so far as problematic papers are concerned, and I hope you will be doing well in your future exams as well. Thank you very much, Maharana sir, for taking the class. The class was very lively, and I must thank the learners for attending the classes, and particularly today's class. I thank Rudra and Dabasis for offering their support to us. Thank you all very much. Thank you, sir. If nothing is there, Rudra, we can now delink. If the recording is completed, we can delink from this main link. Thank you very much. Thank you.